फ्रेंड्स आई वेलकम यू ऑल ऑन एन अकेडमी लेट्स क्रैक इट लेट्स क्रैक गेट एंड ESA विद इंडियाज लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म गेट प्लस सब्सक्रिप्शन एंड एक्सेस अनलिमिटेड लाइव एंड रिकॉर्डेड कोर्सेज फ्रॉम इंडियाज बेस्ट एजुकेटर्स फ्रेंड्स दिस इज द ब्रीफ इंट्रोडक्शन अबाउट मी आई ग्रेजुएटेड फ्रॉम YMCA यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी फरीदाबाद करंटली परसुइंग MTech फ्रॉम IIT बॉम्बे एंड आई हैड क्लियर्ड गेट विद ऑल इंडिया रैंक 377 एक्स फैकल्टी दीवाने IAS एंड गेट पॉइंट एंड आई हैड मोर देन 1 year ऑफ ऑनलाइन टीचिंग एक्सपीरियंस फ्रेंड्स You can download Unacademy's learning app. These are a lot of benefits you are going to get from Unacademy. Like you are going to get daily live classes, live tests and quizzes, and structured courses. And you will be having unlimited access of live and recorded courses. Friends, in the plus subscription, you will be getting all these benefits. There are two types of subscription on Unacademy. On the plus subscription, these are all the benefits you are going to get. Apart from that, You will be getting daily live classes, live test and quizzes, structured courses, and you will be getting unlimited access of live and recorded courses on an academy. Friends, this is the new batch that is launched. Batch C, all the India's top educators are teaching in these batches. You can enroll and you can take advantage from your competitors. Friends, this is the new batch, batch D, that is starting from 8th of February. You can enroll in these batches and you can study from India's top educators. If you use this code on Unacademy, you will be getting free access of all the free resources available on Unacademy. And time to time on Unacademy, there are live tests and quizzes, combat and quizzes that are conducted very frequently that you can unlock them by using this code. Friends, in this session, we are going to discuss a lot of things like complete RAC portion we are going to discuss. And IC engine plus your power plant complete. We will be discussing one by one. Your RAC part we will be and IC engine plus your power plant portion that we will be discussing, friends. So this is the first question that we have started here. One by one, I will be discussing all the questions that are very helpful for your GATE examination. And it would be like a quick revision. It would be like a quick revision video for you for RAC, IC and your power plant. It would be a complete quick revision. We will be discussing one by one. We will be discussing all the questions. And let's start our discussion from here. This is your first question that you can see of RAC. One by one, I will be explaining all the questions today. यस वेलकम जय मिश्रा जी आज का जो सेशन होने वाला है दोस्तों बहुत ही अमेजिंग होने वाला है आरएसी प्लस आपको आईसी इंजन प्लस योर पावर प्लांट में आपको सारे क्वेश्चन अमेजिंग एक्सप्लेनेशन के साथ सारे फॉर्मूले इन्हीं क्वेश्चंस के अंदर कवर हो जाएंगे कंप्लीट फॉर्मूलाज यस यस जय मिश्रा जी पहला ही क्वेश्चन हम कर रहे हैं इट इज अवर फर्स्ट क्वेश्चन ऑफ टूडे सेशन कंप्लीट फॉर्मूलाज ऑफ ऑल दीज थ्री सब्जेक्ट्स That will be covered in these problems. सारे topics के ऊपर मैंने problems लेके आया हूँ आज complete within 2.5 hours you will finish all these three divisions. चलिए दोस्तों start करते हैं यहाँ पे first problem आप देख पा रहे हो चलिए solve कर लेते हैं बिल्कुल बिल्कुल जय मिश्रा जी absolutely video को share जरूर कर दीजिएगा अपने friends में दोस्तों वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा XA में भी आएगा हाँ ठीक है बहुत बढ़िया चलेगा तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन आज आपके सामने आ चुका है दोस्तों बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम है कंप्लीट VCRS का आपका यहाँ पे मैं रिवीजन करा देने वाला हूँ विद द हेल्प ऑफ दिस क्वेश्चन चलिए प्रॉब्लम एक बार पढ़ लेते हैं उसके बाद वन बाय वन वी विल बी डिस्कसिंग कंप्रेसर द रेफ्रिजरेंट इज एंटरिंग इन टू द कंप्रेसर दोस्तों एट -10°C एंड एन्थैल्पी इज गिवन टू यू And that is living with an enthalpy of 432. It is living the condenser at an enthalpy of this. सारा डेटा दे रखा है COP निकालना है चलिए दोस्तों आप भी कीजिए मैं आपको अमेजिंग एक्सप्लेनेशन के साथ आपका क्विकली रिवाइज करा देता हूँ VCRS पूरा क्वेश्चन से आपका रिविजन हो जाएगा देखिएगा दोस्तों यहां पे मैं कंप्लीट वेपर कंप्रेशन रेफ्रिजरेशन साइकिल बना रहा हूं दिस इज योअर कंप्रेसर दिस इज योअर कंडेंसर दिस इज योअर थ्रॉटलिंग प्रोसेस एंड दिस इज योअर इवेपोरेशन आप यदि वीडियो को स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखोगे तो सारा आपका रिवीजन हो जाएगा दोस्तों 1, 2, 3 and 4 इंथैल्पी मैं यहां पे लिख देता हूं दिस टेम्परेचर इज -10°C दिस इज योर -10°C अपर टेम्परेचर कंडेंसर का दिस इज गिवन टू योर 50°C दोस्तों दे रखा था कंडेंसर का टेम्परेचर दोस्तों यहां पे 50 चलेगा
sorry, this temperature is 30 degree. This temperature is your condenser is at your 30 degree. चलिएगा दोस्तों, इंथैल्पीज आपको दे रखी हैं, ये वाला इंथैल्पी आपको दे रखा है 402, ये वाला इंथैल्पी आपको दे रखा है 432, एंड दिस इंथैल्पी इज गिवन टू यू दैट इट इज लिविंग द कंडेंसर, मतलब एच थ्री का वैल्यू दे रखा है 237. आपका यदि आंसर आ जाता है सीओपी का, आप लाइव चैट में बताइएगा. चलिएगा, सीओपी का फॉर्मूला होता है दोस्तों रेफ्रिजरेशन इफेक्ट अपॉन योर एनर्जी इनपुट. चलिएगा, रेफ्रिजरेशन इफेक्ट देख लीजिएगा दोस्तों, इट इज नथिंग बट योर H1 - H4. यहां पे आपका दिस इज योर रेफ्रिजरेशन इफेक्ट इन योर VCRS साइकिल, तो मैं लिख देता हूं H1 - H4. वर्क इनपुट देखिएगा दोस्तों, यहां पे आप कंप्रेसर लगाया हुआ है, तो यहां पे आप वर्क सप्लाई कर रहे हो. दिस वर्क इनपुट इज नथिंग बट योर H2 - H1. चलेगा, डेटा आपके सामने है, कैलकुलेटर उठा लीजिएगा दोस्तों, अभी कैलकुलेटर उठा लीजिएगा सभी, और आप लाइव चैट में अब आंसर करके बताइएगा क्या आ रहा है. आपको मेरे साथ सारे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं दोस्तों, विद हिंट आपका रिवीजन हो जाएगा. देखिएगा दोस्तों, साफ साफ इसने लिखा हुआ था, सारा डेटा आपको समझ लेना है कि योर रेफ्रिजरेंट इज एंटरिंग द कंप्रेसर एट -10. तो ये टेम्परेचर यहां पे रेफ्रिजरेंट एंटर कर रहा है दोस्तों, सर 1-2 डॉम के अंदर कब बनता है. देखिएगा, यहां पे आपको कुछ भी दे रखा है, कुछ भी, सारा इंथैल्पी दे रखा है. जब आपको इंथैल्पी ही दे रखा है तो आपको वो सब करने की जरूरत ही नहीं है कि अंदर आपका ये वन जो पॉइंट है वो अंदर लाई कर रहा है, बाहर लाई कर रहा है. यदि वो सब आप कब कैलकुलेट करते, आपको ड्राइनेस फ्रैक्शन कैलकुलेट करते जब आपको ये सब चीजें ऑब्जर्व करना होता. लेकिन यहाँ पे तो डायरेक्ट इंथैल्पी दे रखा है दोस्तों, डायरेक्ट इंथैल्पी दे रखा, आपको टेंशन नहीं लेना है, वो सब सारा इंथैल्पी दे रखा. -10 पे रेफ्रिजरेंट एंटर कर रहा है, यहाँ पे एंटर कर रहा है दोस्तों. मान लेते हैं कुछ भी डेटा नहीं है, तो हम स्टैंडर्ड केस मान लेते हैं, इट इज लिविंग एट 432. ठीक है, उसके बाद कंडेंसर है दोस्तों, हीट रिजेक्ट करेगा H3. उसके बाद कह रहा है एंड लिविंग द कंप्रेशन एट 50 डिग्री सेल्सियस, इंथैल्पी इज 432. यहाँ का इंथैल्पी दे दिया, कंडेंसर के एग्जिट के ऊपर इंथैल्पी दे रखा है 237. चलेगा, सारा मैं कैलकुलेशन आपको आंसर बता देता हूँ, आपका आ जाता है तो लाइव चैट में बताइएगा. 432 माइनस यू विल बी गेटिंग, ये हम रेफ्रिजरेशन इफेक्ट लिख लेते हैं. तो रेफ्रिजरेशन इफेक्ट विल बी 402 माइनस H4 का वैल्यू देखिएगा दोस्तों, दैट विल बी 237, क्योंकि H3 विल बी इक्वल टू H4, थ्रॉटलिंग प्रोसेस होता है यहाँ पे, अपॉन योर वर्क इनपुट. वर्क इनपुट इज H2 - H1, 432 माइनस 402. आप यदि इसको सॉल्व करोगे दोस्तों, आपका आंसर आ जाएगा 5.5. चलिए, मैंने ही बता दिया दोस्तों इसका तो आंसर 5.5 यू विल बी गेटिंग जब आप सॉल्व करोगे. क्विकली आपका VCRS का मैंने रिविजन करा दिया है, कैसे आप COP निकालते हो. चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों. सिमिलरली मैं आपको 1 by 1 क्विकली रिविजन करा दूंगा, विद इन वेरी लेस टाइम वी विल बी डिस्कसिंग ऑल दिस क्वेश्चन. जब आप कैलकुलेशन करोगे आपका आंसर 5.5 आएगा दोस्तों. 402 माइनस योर 237 एंड यू हैव टू डिवाइड बाय 432 माइनस योर 402. 5.5 आ रहा है, ठीक है, कैलकुलेशन में मिस्टेक हो गया आपसे, करेक्ट आंसर इज 5.5. चलिए, सभी का आंसर आ चुका है, आसान प्रॉब्लम था. अगला देख लेते हैं, 1 by 1 में आपको सारे कॉन्सेप्ट रिविजन करा दूंगा. चलिएगा दोस्तों, तो ये हमारा सेकंड क्वेश्चन आ चुका है, इससे भी आपका क्विक रिविजन होने वाला है, इससे भी आपका दोस्तों क्विक रिविजन होने वाला है. VCRS का ही प्रॉब्लम उठाया है मैं आज आपको. देखिए दोस्तों, कंप्लीट आपको VCRS के सारे क्वेश्चन करा दूंगा, VCRS का कंप्लीट रिविजन कराऊंगा, साइकोमेट्री के सारे क्वेश्चन हो जाएंगे आपके पास. उसके बाद हीट पंप, रेफ्रिजरेटर, ये सारे क्वेश्चन आप कर लोगे. IC इंजन में मैं आपको डीजल इंजन, ऑटो ऑटो साइकिल, डीजल साइकिल, उसके बाद आपको कंप्लीट जो मोटरिंग टेस्ट का एक क्वेश्चन जो आता है, मोटरिंग टेस्ट, ब्रेक डायनेमोमीटर के क्वेश्चन सारे करा दूंगा. पावर प्लांट के हम क्वेश्चन डिस्कस कर लेंगे, क्विक रिवीजन हो जाएगा. चलेगा, ये वाला क्वेश्चन आप पढ़िएगा क्या दे रखा है डेटा, उसके बाद हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं. देखिएगा दोस्तों, वेपर कंप्रेशन साइकिल दैट इज शोन इन द फिगर, इवापोरेटिंग एंड कंडेंसिंग टेम्परेचर्स आर गिवन. ठीक है, ये जो हाइयर टेम्परेचर होता है दोस्तों, इसको हम कंडेंसिंग टेम्परेचर बोलेंगे. दिस इज योर इवापोरेटिंग टेम्परेचर
ओके, दोनों टेम्परेचर दे रखे हैं, चलेगा। उसके बाद इसने बोला कि दोस्तों कंप्रेसर टेक्स लिक्विड वेपर मिक्सचर। देखिएगा जय जी, जो आप लास्ट क्वेश्चन पूछ रहे थे इसमें आपका डाउट क्लियर हो जाएगा, इससे आपका डाउट क्लियर हो जाएगा कि डॉम के अंदर कब लेंगे। इसमें साफ साफ इसने लिख दिया दोस्तों कि कंप्रेसर टेक्स इन लिक्विड वेपर मिक्सचर, तो कंप्रेसर के अंदर जो मिक्सचर एंटर कर रहा है दोस्तों स्टेट वन पे, तो दैट इज योर लिक्विड वेपर मिक्सचर। तो आप जो 1 पॉइंट लोगे दोस्तों वो आप यहां पे बाउंड्री पे नहीं ले सकते, यू हैव टू टेक इन बिटवीन द डोम, यू हैव टू टेक 0.1 इन बिटवीन द डोम। आई होप क्लियर है दोस्तों, चलिएगा। अगला आगे बोल रहा है दोस्तों, आगे बोल रहा है इट आइसेंट्रॉपिक कंप्रेसेस टू योर ड्राई सेचुरेटेड वापर कंडीशन। कंप्रेस होने के बाद देखिएगा दोस्तों जो आपका मिक्सर है दैट बिकम्स योवर ड्राई सेचुरेटेड वापर, मतलब स्टेट टू विल लाई ऑन द डोम, स्टेट टू आपका डोम के ऊपर लाई कर रहा है, चलिएगा। आपसे बोला है दोस्तों स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी रेफ्रिजरेंट का दे रखा है 4.8, इंथैल्पी ऑफ इवोपरेशन आपको दे रखा है दोस्तों 1054। आपसे पूछा है व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द इंथैल्पीज एट स्टेट वन एंड स्टेट ओ। दोस्तों H1 - HO पूछा है, ध्यान से देखिएगा दोस्तों, इसी टाइप का क्वेश्चन गेट में आ सकता है 2020 में, सिमिलर 21 में आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, स्टैंडर्ड क्वेश्चन है। H1 - HO आपसे पूछा है दोस्तों, H1 - HO का वैल्यू आप देखिएगा क्लियरली, मैं यहां पे एक्सप्लेन करने वाला हूं व्हाट विल बी द वैल्यू ऑफ H1 - HO। यदि आपका आंसर आ जाता है आप लाइव चैट में बता सकते हो दोस्तों, आप यदि सोल्व कर लेते हो आप लाइव चैट में बता सकते हो। देखिएगा आपको यदि H1 - HO पूछा है आप कैसे निकाल पाएंगे दोस्तों, आपको इंथेल्पी ऑफ इवोपरेशन दे रखा है दोस्तों एट 301 केल्विन, 310 ये वाला टेम्परेचर 310 है दोस्तों, यहां का जो टेम्परेचर है लोअर टेम्परेचर दिस इज योवर 260 केल्विन, दोनों टेम्परेचर आपको दे रखे हैं, चलेगा। वी हैव टू फाइंड आउट दिस, लेकिन हम इसको डायरेक्ट नहीं फाइंड आउट कर सकते दोस्तों, कुछ हमें स्टेप्स करने पड़ेंगे, मैं एक एक करके स्टेप आपको समझाऊंगा। यहां पे देख लीजिएगा तो यदि ये कंप्रेसर है 1 to 2 आप बोल सकते हो दोस्तों, टीएस डायग्राम आप देख लीजिएगा S1 = S2, क्योंकि कंप्रेसर में क्या है आइसेंट्रॉपिक कंप्रेशन, आइसेंट्रॉपिक कंप्रेशन, ठीक है। आपको यहां पे दोस्तों हीट लॉस दे रखा है, यहां पे इंथैल्पी ऑफ इवोपरेशन इज गिवन टू यू कितना 1054, तो मतलब H2 - H3 का वैल्यू आपको दे रखा है दोस्तों 1054। यदि H2 - H3 दे रखा है दोस्तों आप H2 - H3 मुझे बता सकते हो, H2 - H3 विल बी नथिंग बट H2 - H3 डिवाइड बाई टेम्परेचर दैट इज योर 310। आप यहां से H2 - H3 निकाल सकते हो दोस्तों, जैसे ही आपका H2 - H3 आ जाएगा दोस्तों उसके बाद मैं यहां पे निकाल दूंगा S3 - S0, ये वाला 0.0, S3 - S0 दोस्तों दैट इज नथिंग बट CpLnT3 डिवाइड बाई T0, फॉर्मूला बेसिक है थर्मो का, थर्मो का बेसिक फॉर्मूला है। तो ये हमारा जो आंसर आएगा दोस्तों दैट विल बी 4.8 ln, दैट विल बी 310 डिवाइड बाई ओवर 260। यहां पे आपके पास एंट्रोपी चेंज आ जाएगा, तो मतलब S3 - S0 भी आपने निकाल लिया है और दूसरा आपने S2 - S3 भी निकाल लिया। दोनों इक्वेशंस को ऐड कर दीजिएगा दोस्तों, दिस इज अवर फर्स्ट इक्वेशन, दिस इज अवर सेकंड इक्वेशन, एडिंग इक्वेशन 1 एंड इक्वेशन 2, एड इक्वेशन 1 एंड 2। यदि आप दोनों को ऐड कर देते हो दोस्तों आपके पास क्या आने वाला है, इफ यू एड बोथ ऑफ दैम यू विल बी गेटिंग S3 - S0 विल बी इक्वल्स टू, यहां पे इस वैल्यू को निकाल लीजिएगा दोस्तों, इस वैल्यू को निकाल लीजिएगा आपका आंसर आ जाएगा। आप इनको ऐड कीजिएगा दोस्तों क्या आंसर आ रहा है बताइएगा, कैलकुलेशन आपको करना होगा। चलिए मैं बता देता हूँ कॉन्सेप्ट में, यदि कोई दिक्कत है आपको, कोई दिक्कत है तो आप बताइएगा कॉन्सेप्ट में, यदि आपको कोई दिक्कत है तो आप बताइएगा। यहाँ पे आप लिख सकते हो, दोनों को ऐड कर देंगे हम, दोनों को ऐड कर देंगे तो हमारे पास आएगा S2 - S0, आप ऐड करेंगे तो आपका आंसर दोस्तों 4.2442 आना चाहिए, यू विल बी गेटिंग दिस, ठीक है। यदि आपने S2 - S0 निकाल लिया दोस्तों, आपसे पूछा हुआ था द डिफरेंस बिटवीन द इंथैल्पीज, आपसे इंथैल्पीज का डिफरेंस पूछा हुआ है दोस्तों, S2 - S0 आपने निकाल लिया दोस्तों, क्या आप S2 और S1 तो बराबर है, मतलब आपका S1 - S0 भी उतना ही आएगा 4.2442। यदि आपने S1 - S0 निकाल लिया दोस्तों उसके बाद तो आप इंथैल्पी डिफरेंस एक लाइन में निकाल सकते हो,
यदि आपने एंट्रोपी डिफरेंस निकाल लिया, बिल्कुल सही है जैमेसा जी, 4.2 बिल्कुल सही है आपका आंसर, बहुत बढ़िया, एब्सोल्युटली फाइन। यदि आपने एंट्रोपी डिफरेंस निकाल लिया दोस्तों स्टेट वन और स्टेट जीरो के बीच में है, तो आप इंथैल्पी डिफरेंस तो एक लाइन में निकाल दोगे दोस्तों। चलिए सॉल्व कर लीजिएगा दोस्तों, कैलकुलेशन आप कीजिएगा, मैं आपको सॉल्यूशन कंप्लीट एक्सप्लेनेशन कर दे रहा हूँ यहाँ पे, हमें कंप्लीट आपको यहाँ पे आरएसी आईसी पावर प्लांट रिवीजन हो जाएगा, विद फॉर्मूला आपका रिवीजन भी हो जाएगा। तो इसमें देख लीजिएगा कितने फॉर्मूले आपने यूज कर लिए हैं, आपको थर्मो के इसमें मल्टीपल फॉर्मूले यूज हो चुके हैं दोस्तों, आपको लग नहीं रहा है, लेकिन देख लीजिएगा आपने एंट्रोपी चेंज का फॉर्मूला यहाँ पे लगाया, जब आपका फेज चेंज होता है तो एच एफ जी अपॉन टी, जब टेम्परेचर चेंज हो रहा है तो CPLN T2/T1, तो दो फॉर्मूले एंट्रोपी के रिवीजन हुए, आइसेंट्रोपी कंप्रेशन का आपका रिवीजन हो गया कि एंट्रोपी सेम होता है। तीसरा आपका यहाँ पे देखिएगा दोस्तों, कंप्लीट प्रीवियस क्वेश्चन में COP कैसे आपका COP कैलकुलेशन करते हैं वो सब हो गया, तो विद द हेल्प ऑफ क्वेश्चन पूरा ही आपको मैं रिविजन करा दूंगा वन बाई वन। हाँ तो अब अगला देख लीजिएगा यहाँ पे, S2 - S0 दैट वी हैव कैलकुलेटेड 4.2442, आपको पूछा था H1 - H0, तो दैट विल बी हाउ मच, दैट इज नथिंग बट दोस्तों S1 - S0 इंटू योवर टेम्परेचर, और टेम्परेचर कितना है दोस्तों, दिस इज योवर 260, दिस टेम्परेचर इज योवर 260 केल्विन। फंडा क्लियर है, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों जो हीट रिजेक्ट होने वाला है वो 260, यहाँ पे जो हीट अब्जॉर्ब होने वाला है दोस्तों दैट इज एट 260 केल्विन, टेम्परेचर दे रखा है इवोपरेटर का टेम्परेचर, 260 से मल्टीप्लाई कर दोगे ना, यहाँ का इवापोरेटर टेम्परेचर इज 260। पूरा फंडा क्लियर है दोस्तों, आप जब यहाँ से कैलकुलेशन करोगे H1 - H2 आप निकाल सकते हो, तो H1 - H0 विल बी इक्वल टू, ये एंट्रोपी डिफरेंस आप यहाँ से निकाल चुके हो, 4.2442, टेम्परेचर आपको पता है 260, आप जब कैलकुलेशन करेंगे दोस्तों इनको मल्टीप्लाई करेंगे आपका फाइनल आंसर आ जाएगा, दैट विल बी द फाइनल आंसर 1103.51, ये आपको फाइनल आंसर मिल जाएगा दोस्तों। क्विकली आपका फॉर्मूला रिविजन हो गया दोस्तों, BCRS का आपने रिविजन कर लिया है वन बाई वन। अगला क्वेश्चन पे आ जाते हैं, कोई भी डाउट है तो आप बताइएगा लाइव चैट में, आप पूछ लाइव चैट में आप मैसेज करके पूछेगा यदि कोई भी आपको क्वेरी है तो। ये वाला क्वेश्चन अब हम आ जाते हैं, क्विकली हमें सारा निपटाना है। चलिए लास्ट वाला क्वेश्चन क्लियर है क्या आपको, चलेगा दोस्तों अगला यहाँ पे देख लेते हैं, यदि आपका आंसर आ जाता आप लाइव चैट में बता भी सकते हो दोस्तों। स्टैंडर्ड वेपर कंप्रेशन रेफ्रिजरेशन साइकिल, अगेन VCRS साइकिल है दोस्तों, आपको ग्राफ पीएच डायग्राम दे रखा है, प्रेशर वर्सेस एंथैल्पी डायग्राम इज गिवन टू यू, ठीक है। कंडेंसिंग टेम्परेचर इज 35, कंडेंसर ऊपर लगा होता है दोस्तों, कंडेंसर ऊपर, ये आपका कंप्रेसर है, फिर यहाँ पे ये कंडेंसर है, फिर यहाँ पे थ्रॉटलिंग डिवाइस होता है, यहाँ पे इवापोरेटर होता है। चलेगा कंडेंसर टेम्परेचर 35 दे रखा है, इवापोरेटर टेम्परेचर -10 है, तो ये -10 दे रखा है दोस्तों, इवापोरेटर यहाँ पे है। चलेगा इट इज गोइंग टू डेवलप 15 किलोवाट ऑफ कूलिंग, दोस्तों आपको रेफ्रिजरेशन इफेक्ट का वैल्यू दे दिया दोस्तों, रेफ्रिजरेशन इफेक्ट इज 15 किलोवाट, आपको आइसेंट्रोपिक एफिशिएंसी दे रखा है कंप्रेसर का, ये जो कंप्रेसर लगा हुआ है इट्स आइसेंट्रोपिक एफिशिएंसी 0.75, आपसे दोस्तों कंप्रेसर का वर्क इनपुट पूछ रहा है कि हाउ मच इज द मैग्नीट्यूड ऑफ द कंप्रेसर पावर। चलिएगा क्वेश्चन अफंडा क्लियर है, पीएच डायग्राम दे रखा है, आप लाइव चैट में यदि आपका आंसर आता है तो सॉल्व करके बताइएगा, हम यहाँ पे क्विक डिस्कशन कर रहे हैं, तो इससे आपका दोस्तों जो फंडा क्लियर होने वाला है, इससे जो आरएसी में आपका जो इस क्वेश्चन से रिवीजन होने वाला है दोस्तों वो आपका रेफ्रिजरेशन इफेक्ट का रिवीजन होने वाला है, इससे आपका सीओपी का रिवीजन होने वाला है इस क्वेश्चन से, इस क्वेश्चन से आपको आइसेंट्रोपिक एफिशिएंसी का भी रिवीजन हो जाएगा, तो मल्टीपल फंडे इस कॉन्सेप्ट से रिवाइज करवा दूंगा। चलेगा सबसे पहले इसने दे रखा है दोस्तों 15 किलोवाट कूलिंग है, रेफ्रिजरेशन इफेक्ट दे रखा है। चलेगा रेफ्रिजरेशन इफेक्ट यदि ये पॉइंट मैं वन मान लेता हूं, दिस इज टू, दिस इज थ्री एंड दिस इज फोर, रेफ्रिजरेशन इफेक्ट में सीधा सीधा लिख सकता हूं दोस्तों मास फ्लो रेट इनटू H1 - H4 दोस्तों। चलेगा दिस इज नथिंग बट योर रेफ्रिजरेशन इफेक्ट, रेफ्रिजरेशन इफेक्ट आपको 15 किलोवाट दे रखा है दोस्तों, तो 15 × 15 ही रख लेते हैं इसको, दैट विल बी इक्वल टू मास फ्लो रेट। इंथेल्पी का डेटा साफ साफ इसने दोस्तों पीएच डायग्राम में आपके सामने है, इंथेल्पी का डेटा
आपका यदि आंसर आता है तो आप लाइव चैट में आप बताइएगा दोस्तों, मास फ्लो रेट का कितना आंसर आ रहा है ये आपके ऊपर मैंने छोड़ दिया दोस्तों, सिंपल सा कैलकुलेशन है, लाइव चैट में बताइएगा। ठीक है, यदि आप मास फ्लो रेट कैलकुलेट कर लेते हो दोस्तों, उसके बाद आपको कंप्रेसर का पावर पूछा है, मैग्नीट्यूड ऑफ कंप्रेसर पावर, क्विक रिविजन चल रहा है दोस्तों। तो दैट इज योर मास फ्लो रेट इंटू एच टू माइनस एच वन, मास फ्लो रेट इंटू एच टू माइनस एच वन चलेगा दोस्तों। मास फ्लो रेट कितना है यहाँ पे, हाउ मच इज द मास फ्लो रेट, जब आप इसको सॉल्व करेंगे ना दोस्तों, यू विल बी गेटिंग 0.1 kg/s। सो मास फ्लो रेट इज योर 0.1 × एच टू का वैल्यू आपको दे रखा है, दिस इज योर 475। एच वन का वैल्यू आपको यहाँ पे सामने है 400। आप सॉल्व करेंगे दोस्तों, वर्क इनपुट आ रहा है आपका 7.5 kW। क्या 7.5 आंसर होगा? 7.5 आंसर नहीं होगा दोस्तों, आइसेंट्रोपिक एफिशिएंसी भी दे रखा है। फंडा देखा आपने, कंफ्यूज करने के लिए, गलत आंसर कराने के लिए आपको आइसेंट्रोपिक एफिशिएंसी दे दिया दोस्तों। आपको ये भी कंसिडर करना है, आइसेंट्रोपिक एफिशिएंसी इज योर एक्चुअल वर्क, एक्चुअल में जो वर्क करना होगा दोस्तों कंप्रेसर में, वो हमें ज्यादा देना होगा ना, एक्चुअल वर्क दैट विल बी मोर, आइसेंट्रॉपिक वर्क दैट विल बी लेस। तो दिस इज योर फॉर्मूला ऑफ आइसेंट्रॉपिक एफिशिएंसी, आइसेंट्रॉपिक एफिशिएंसी ऑफ कंप्रेसर इज आइसेंट्रॉपिक वर्क अपॉन एक्चुअल वर्क। चलिएगा 0.75, दिस विल बी इक्वल टू आइसेंट्रॉपिक वर्क आप निकाल चुके हो 7.5 अपॉन एक्चुअल। लाइव चैट में बता सकते हो दोस्तों कितना आंसर आ रहा है। जय मिश्रा जी, एक्चुअल आंसर जो होगा ना इसका, दैट विल बी 10, क्योंकि आइसेंट्रोपिक एफिशिएंसी भी कंसीडर करना पड़ेगा आपको। आई होप फंडा क्लियर है आपको, आंसर आ चुका है 10 kW दोस्तों। क्या क्या रिविजन हो चुका है आप जल्दी से देख लीजिएगा, जल्दी से आपका क्विक रिविजन हो चुका है। आइसेंट्रोपिक एफिशिएंसी का फंडा यूज करना है प्रॉब्लम में, रेफ्रिजरेशन इफेक्ट का फंडा यूज करना है, इनथैल्पी पीएच डायग्राम आपने देख लिया है। चलिए इसी तरीके से क्विक रिवीजन आपका हो जाएगा सारा। तो मैंने 3 क्वेश्चंस आपको वीसीआरएस साइकिल के करवाए हैं, वी हैव डिस्कस 3 क्वेश्चन ऑफ वीसीआरएस साइकिल, एंड ऑन इन दीज 3 प्रॉब्लम्स आपका ऑलमोस्ट कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ है दोस्तों, क्विक रिवीजन हो चुका है। अगला जो प्रॉब्लम मैं यहाँ पे लेके आया हूँ दोस्तों, दिस इज द प्रॉब्लम ऑफ साइकोमेट्री, साइकोमेट्री का प्रॉब्लम है, बहुत ही स्टैंडर्ड प्रॉब्लम है, इस टाइप का क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हो गेट एग्जाम में। आपसे पूछा है व्हाट इज द कूलिंग कैपेसिटी ऑफ द कॉइल, आई होप कर भी चुके हो आप, आंसर यदि आपको कैलकुलेट कर लेते हो लाइव चैट में बताइएगा। पहले एक बार प्रॉब्लम देख लेते हैं। चलिए दोस्तों, कोई भी आपका क्वेरी आप लाइव चैट में पूछ सकते हो, प्रॉब्लम आप एक बार देखिएगा क्या पूछ रहा है आपसे। वन बाय वन हम इसी तरीके से क्विक रिवीजन करने वाले हैं, सारा हमारा रिवीजन हो जाएगा आरएसी आईसी पावर प्लांट का। चलेगा दोस्तों बहुत बढ़िया, इसी तरीके से बहुत ही स्टैंडर्ड क्वेश्चन है, क्या क्या रिवीजन होने वाला है इस क्वेश्चन से आपका, कंप्लीट आपका कूलिंग लोड कैपेसिटी, कूलिंग लोड वाला कैलकुलेशन आपका क्लियर हो जाएगा दोस्तों। चलिए प्रॉब्लम एक बार देख लेते हैं, प्रॉब्लम में सीधा सीधा कह रहा है दोस्तों, एयर फ्लो कर रहा है दैट इज एंटरिंग इन टू अ कूलिंग एंड डिह्यूमिडिफाइंग कॉइल, कॉइल के अंदर एयर एंटर कर रहा है विद द इंथैल्पी ऑफ दिस विद 85 kJ/kg, ह्यूमिडिटी रेशियो एंट्री पे दे रखा है दोस्तों 19, एयर इज लिविंग एट एन इनथैल्पी ऑफ 43 दोस्तों, एंड द ह्यूमिडिटी रेशियो इज 8 g/kg। और एक बार साइकोमेट्री, साइकोमेट्री के क्वेश्चन कर लेंगे दोस्तों, एक एक क्वेश्चन करेंगे उससे आपको क्लियर हो जाएगा साइकोमेट्री भी। चलिए, इफ द कंडेंसेट वाटर इज लिविंग द कॉइल एट एन इनथैल्पी ऑफ दिस, जो वाटर कंडेंस हो रहा है दोस्तों उसका इनथैल्पी 67 है, आपसे कूलिंग कैपेसिटी पूछा है कॉइल का, आपसे कॉइल का कूलिंग कैपेसिटी पूछ रहा है। चलिए देख लेते हैं वन बाय वन, वन बाय वन हम यहाँ पे देख लेते हैं। चलिएगा दोस्तों, इस तरीके से यहाँ पे हमारे पास एक कूलिंग कॉइल है दोस्तों, ये जो कूलिंग कॉइल है दिस इज गोइंग टू अब्जॉर्ब सम अमाउंट ऑफ हीट, कितना हीट अब्जॉर्ब करेगा ये पूछ रहा है हमसे। यहाँ पे कुछ अमाउंट ऑफ वाटर देखिएगा दोस्तों कंडेंस हो जाएगा, सम अमाउंट ऑफ वाटर विल कंडेंस हियर, एयर एंटर कर रहा है यहाँ पे इस सेक्शन पे विद स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी ऑफ 19 एंड इनथैल्पी ऑफ 85, यहां से एयर दैट इज लिविंग दोस्तों विद इनथैल्पी ऑफ 43, यहां पे इनथैल्पी दोस्तों 43 से एयर इज लिविंग एंड इट इज हैविंग स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी 8।
चलेगा दोस्तों, पूरा रिवीजन करा दूंगा आपका यहाँ पे। स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी देखिएगा दोस्तों, होता क्या फंडा कि मास ऑफ वेपर अपॉन मास ऑफ एयर, तो यहां तो वाटर वेपर ज्यादा है, यहां वाटर वेपर कम है, तो बाकी वाटर वेपर कंडेंस हो चुके हैं दोस्तों, बाकी वाटर वेपर कंडेंस हो चुके हैं, तो मतलब यहां पे 19-8 मतलब 11 ग्राम पर केजी ऑफ एयर इज ऑलरेडी गेटिंग कंडेंस्ड। 11 ग्राम पर केजी ऑफ एयर हैज बीन कंडेंस्ड हियर दोस्तों। एनर्जी बैलेंस लिख देते हैं, एनर्जी बैलेंस लिख देते हैं, फंडा क्लियर हो जाएगा। चलिएगा दोस्तों सॉल्व कीजिएगा, आपका बिल्कुल अच्छे से आंसर आ जाएगा दोस्तों। चलिए एनर्जी बैलेंस लिख रहा हूं दोस्तों, एनर्जी एंटर कितना हुआ, मास फ्लो रेट ऑफ एयर इंटू योवर इंथेल्पी कुछ लेके आए दोस्तों। अब वो एनर्जी कहाँ गया दोस्तों, कुछ तो यहाँ पे कूलिंग कॉइल ने रिजेक्ट कर लिया, कुछ यहाँ पे कंडेंस हो चुका है और कुछ एयर वापस लेके जा रहा है दोस्तों। तो दैट विल बी हाउ मच, मास फ्लो रेट ऑफ एयर इंटू इंथेल्पी एट एग्जिट प्लस योवर मास ऑफ वाटर विच इज गेटिंग कंडेंस्ड मल्टीप्लाइड बाई इंथेल्पी प्लस योवर कैपेसिटी ऑफ कूलिंग कॉइल, प्लस योवर कैपेसिटी ऑफ कूलिंग कॉइल। चलेगा दोस्तों इस इक्वेशन में देखिएगा, मास फ्लो रेट ऑफ एयर कितना दे रखा है दोस्तों, दैट इज 3 kg/s, साफ साफ लिखा हुआ है दोस्तों, एयर दैट इज 3 kg/s। इंथैल्पी एट द इनलेट, इनलेट के ऊपर इंथैल्पी कितना है दोस्तों, 85 दे रखा है, इतना इंथैल्पी, इतना एनर्जी एयर लेके आया। अब वो एनर्जी कहाँ गया दोस्तों, एयर जो एयर का मास फ्लो रेट तो कांस्टेंट है दोस्तों 3 kg/s, इंथैल्पी एट एग्जिट आपको दे रखा है 43 प्लस कितना मास ऑफ वाटर कंडेंस हो गया दोस्तों। मास ऑफ वाटर कंडेंस निकालने के लिए आपको सीधा सीधा करना पड़ेगा दोस्तों, दैट इज ω1 - ω2 मल्टीप्लाइड बाई योर मास फ्लो रेट ऑफ एयर। ω1 - ω2 देखिएगा दोस्तों, 11 ग्राम पर केजी ऑफ ड्राई एयर है, मास फ्लो रेट ऑफ एयर आपका 3 kg/s है, ये ग्राम में है दोस्तों, दिस इज इन ग्राम, तो आप इसको केजी में कन्वर्ट करने के लिए दोस्तों 33 / 1000 करोगे, तो दैट इज नथिंग बट 0.033। चलेगा मास फ्लो रेट जो कंडेंस होगा मास ऑफ वाटर दैट इज 0.033 मल्टीप्लाइड बाई कंडेंसेट वाटर का इंथेल्पी 67 है दोस्तों प्लस योवर क्यू, क्यू का वैल्यू जल्दी से निकाल के बता दीजिएगा, आपके सामने आंसर आ चुका है, आपका आंसर आ जाएगा दोस्तों। आई होप पूरा फंडा क्लियर है, पूरा फंडा क्लियर है दोस्तों, इक्वेशन मैंने लिख दिया आपके सामने, सारा प्रॉब्लम समझा दिया है, अब आपको केवल और केवल कैलकुलेशन करना है, आपका क्यू का वैल्यू आ जाएगा दोस्तों। दोबारा इक्वेशन लिख दे रहा हूं दोस्तों, एयर आ रहा था कितने मास फ्लो रेट से, 3 kg/s से, इतना इंथेल्पी लेके एयर जा रहा है दोस्तों 3 kg/s से, कितना इंथेल्पी लेके 43 प्लस कितना मास ऑफ वाटर कंडेंस हुआ 0.33 kg/s, कंडेंसेट जो वाटर उसका इंथेल्पी 67 है प्लस योवर योवर क्यू, क्यू का वैल्यू निकालना है दोस्तों। 2 मार्क्स का क्वेश्चन है दोस्तों ये, गेट का आपका 2 मार्क्स का श्योर क्वेश्चन है इस टाइप का, गेट ने यही क्वेश्चन आपका सिमिलर 2000 लास्ट ईयर भी पूछा था 20 में, सेम क्वेश्चन आपका डी वैल्यू चेंज था, केवल और केवल आपसे ω1 - ω2 पूछ लिया था, इसी टाइप से आपका कूलिंग कॉयल का क्वेश्चन, कूलिंग एंड डिह्यूमिडिफाइंग कॉयल का क्वेश्चन जरूर आपसे गेट में पूछने के बहुत हाई प्रोबेबिलिटी है, यदि ये कॉन्सेप्ट आपको आता है आप प्रॉब्लम बना लोगे, इसीलिए मैंने ये यहाँ पे ऐड किया है, तो फंडा क्लियर है आपको। चलेगा दोस्तों आई होप मैंने अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया इसका कॉन्सेप्ट, इस इन्हीं प्रॉब्लम्स की हेल्प से मैं आपको एक एक कॉन्सेप्ट आपका क्विकली रिवाइज करवा दूंगा दोस्तों, आपको पता भी नहीं चलेगा लेकिन आपका सारे फॉर्मूले आपके गो थ्रू हो जाएंगे। इससे देख लीजिएगा दोस्तों, आपको स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी, कितना स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी का डिफरेंस आपको क्या बता रहा है कि कितना मास ऑफ वाटर कंडेंस हुआ, ये कॉन्सेप्ट आपको पता चला, ठीक है चलेगा। तो क्यू का वैल्यू आपका आ रहा है दोस्तों, यहाँ पे मैं बता दे रहा हूँ आपको, द वैल्यू ऑफ क्यू दैट वी हैव वी विल बी गेटिंग दैट इज 123.789। चलिए स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी का फॉर्मूला मैं एक बार थोड़ा फॉर्मूला बॉक्स बता देता हूँ आपको, फॉर्मूला बॉक्स गेट के लिए, गेट के लिए फॉर्मूला बॉक्स, दो तीन फॉर्मूले आपको याद रख लेने दोस्तों स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी का, नहीं, 1.68 नहीं आएगा क्यू का वैल्यू आपके सामने, 1.68 कैसे आ जाएगा, देखो आपके सामने इक्वेशन है, स्ट्रेट फॉरवर्ड आप कैलकुलेशन करना है। स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी 0.622 × PV / PT - PV दोस्तों, ये फॉर्मूला आप टिप्स पे कर लीजिएगा, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी होता है कितना वेपर है, मास ऑफ वाटर वेपर है डिवाइड बाय मास ऑफ एयर। चलिएगा
दूसरा आपका फॉर्मूला होता है रिलेटिव ह्यूमिडिटी का, दैट इज नथिंग बट योर मास ऑफ वेपर अपॉन मास ऑफ वेपर इन द सैचुरेटेड एयर, मास ऑफ वेपर इन द सैचुरेटेड एयर दोस्तों, पीवी अपॉन पीवीएस, कितना मास ऑफ वाटर वेपर एयर में है और कितना मैक्सिमम हो सकता है, चलेगा। तो दोनों फॉर्मूले रिविजन करा दिए। तीसरा आपको फॉर्मूला दोस्तों इंथेल्पी का आपको याद रखना है, यहाँ पे साइकोमेट्री में वो होता है 1.005 इंटू टी प्लस डब्ल्यू इंटू 2500 प्लस 1.88 इंटू टी। ये फॉर्मूला आपका बहुत कम ही यूज होगा दोस्तों, बहुत कम ही यूज होगा, या दे भी सकता है वो फॉर्मूला यदि यूज करवाएगा, लेकिन ध्यान रखना इस फॉर्मूले में आपका जो टेम्परेचर है ना दैट इज इन डिग्री सेल्सियस। चलिए तो मैंने आपको तीनों फॉर्मूले रिविजन करा दिए क्विकली, और ये आपका कूलिंग कॉयल का क्वेश्चन हो चुका है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, इससे आपका डीबीटी डब्ल्यूबीटी का कॉन्सेप्ट क्लियर होने वाला है। इस क्वेश्चन से आपको बहुत सारा बेनिफिट होने वाला है, डीबीटी डब्ल्यूबीटी वेट बल्ब डिप्रेशन, ये सारी टर्म्स आपको क्लियर हो जाएंगे। चलेगा गेट 2021 के लिए हमारा ये प्रॉब्लम है। 123 बिल्कुल सही है जामेश जी, बहुत बढ़िया, इसी तरीके से आप सॉल्व करते रहिएगा, बहुत बढ़िया, एब्सोल्युटली फाइन। क्विकली मैं आपका सारा रिवीजन कराने वाला हूँ आज आरएसी। देखिए हम क्वेश्चंस जो लेके आ रहे हैं यहाँ पे विद द हेल्प ऑफ दीज क्वेश्चंस मैं आपको सारे फॉर्मूले क्विकली रिवाइज करवा रहा हूँ। अकेले मैं केवल केवल फॉर्मूले लिखते जाऊंगा आप बोर हो जाओगे दोस्तों, तो इसलिए इन द क्वेश्चन आई एम एक्सप्लेनिंग ऑल द फॉर्मूलाज। आप ये वाला ट्राई कीजिएगा, ये वाला क्वेश्चन आप ट्राई कीजिएगा, बहुत ही स्टैंडर्ड क्वेश्चन है, बहुत हेल्प होने वाला आपको विद द हेल्प ऑफ दिस प्रॉब्लम। यू आर गोइंग टू गेट ऑल द कॉन्सेप्ट ऑफ योर डीबीटी डब्ल्यूबीटी वेट बल्ब डिप्रेशन, ये सारे टर्मिनोलॉजी आपको क्लियर करने वाला हूं, और आपको पता एक नया कॉन्सेप्ट पता चलेगा दोस्तों। नया कॉन्सेप्ट किसका पता चलने वाला है इससे, एयर वॉशर का, एयर वॉशर दैट इज ऑपरेटिंग, एयर वॉशर दैट इज ऑपरेटिंग, तो एयर वॉशर की कंडीशन क्या होती है ये भी मैं आपको बताने वाला हूं। चलिए इसमें साइकोमेट्रिक चार्ट ड्रॉ करना पड़ेगा, वो मैं यहाँ पे आपको बना देता हूं। एयर वॉशर की बेसिक कंडीशन है दोस्तों यहां पे, चलिए पहले प्रॉब्लम पढ़ लेते हैं। एयर इज एंटरिंग एट ए ड्राई बल्ब टेम्परेचर ऑफ 40 डिग्री सेल्सियस एंड वेट बल्ब टेम्परेचर ऑफ 20 डिग्री सेल्सियस, एयर का कंडीशन दे रखा है दोस्तों, ओके, दैट इज गोइंग टू बी ह्यूमिडिफाइड, मतलब यहां पे स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी बढ़ेगा दोस्तों। इन अ एयर वॉशर द वेट बल्ब डिप्रेशन, वेट बल्ब डिप्रेशन का फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों, आई होप आपको क्लियर है वेट बल्ब डिप्रेशन, लाइव चैट में कोई बता सकता है, इसने लिखा भी हुआ है, गेट वालों को इतने भी वो एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं कि चलो आपको फॉर्मूला ये भी भूल गए होंगे, तो भी हम बता देते हैं, दैट इज डिफरेंस बिटवीन ड्राई बल्ब एंड वेट बल्ब टेम्परेचर, तो याद कुछ भी नहीं करके जाना। चलिए एग्जिट के ऊपर 25% है क्या वेट बल्ब डिप्रेशन, द वेट बल्ब डिप्रेशन इज 25% एट द एग्जिट ऑफ द इनलेट। चलिए तो यहां पे मैं लिख दे रहा हूं, पहले मैं यहां पे साइकोमेट्रिक डायग्राम बना देता हूं। चलिए जैसे जो साइकोमेट्रिक चार्ट, यहां पे दोस्तों स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी होता है, वाई एक्सिस के ऊपर स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी होता है, एक्स एक्सिस के ऊपर टेम्परेचर होता है, इधर हम राइट साइड में आते हैं, तो दिस इज योर टेम्परेचर ऑन एक्स एक्सिस, दिस इज योर स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी। चलेगा दिस इज योर ग्राफ, दिस इज योर साइकोमेट्रिक चार्ट फॉर योर एयर वॉशर। एयर वॉशर में दोस्तों यहां पे जो ह्यूमिडिफिकेशन हो रहा है, यहां पे जो ह्यूमिडिफिकेशन प्रोसेस हो रहा है दैट इज योर कूलिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन, यहां पे आपका वेट बल्ब टेम्परेचर जो होगा दोस्तों दैट विल रिमेन कॉन्स्टेंट, बस आपको ये ही बात ध्यान रखना, आपका काम बन जाएगा, वेट बल्ब टेम्परेचर यहां पे कॉन्स्टेंट होने वाला है। यदि आपको ये कंडीशन पता है कि इन द एयर वॉशर योर वेट बल्ब टेम्परेचर विल बी कॉन्स्टेंट, आपका प्रॉब्लम बन जाएगा। चलिएगा आपका रिवीजन हुआ है इस प्रॉब्लम से, वेट बल्ब डिप्रेशन का वो फॉर्मूला आप याद रख लीजिएगा, हर बार नहीं देगा वो, तो ड्राई बल्ब टेम्परेचर माइनस योर वेट बल्ब टेम्परेचर, ये आपका क्विक रिविजन हो गया। इस प्रॉब्लम में मैं बता रहा हूं, देखिएगा दोस्तों, इनिशियली जो ड्राई बल्ब टेम्परेचर था 40 था दोस्तों, और जो वेट बल्ब टेम्परेचर था 20 था, तो इनिशियल WBD कितना है वेट बल्ब डिप्रेशन एट योर इनलेट, दैट विल बी 40 माइनस 20, दैट विल बी 20,
वेट बल्ब टेम्परेचर इनलेट पे आपका 20 डिग्री है, आउटलेट पे कितना होगा दोस्तों, आउटलेट पे 25% कह रहा है, वेट बल्ब डिप्रेशन एट द एग्जिट विल बी 25%। चलिए निकाल लेते हैं 25% कितना होगा। यदि आपका आंसर आता है दोस्तों आप लाइव चैट में जरूर बताइएगा, यदि आपका ऑप्शन जो भी आ रहा है ए बी सी डी आप लाइव चैट में बता सकते हो जो भी आपका आंसर आ रहा है। चलेगा तो द वेट बल्ब डिप्रेशन एट एग्जिट विल बी दोस्तों 0.25 × 20, सो दैट विल बी हाउ मच, 5 डिग्री सेल्सियस, दैट विल बी दोस्तों 5 डिग्री सेल्सियस। अब आप मुझे बताइएगा दोस्तों दिस 5 डिग्री सेल्सियस इज वेट बल्ब डिप्रेशन एट एग्जिट, अब तो आपका आंसर आ जाना चाहिए। दिस इज नथिंग बट दोस्तों डीबीटी माइनस डब्ल्यूबीटी, और डब्ल्यूबीटी तो सेम है ना, डब्ल्यूबीटी इज सेम एट एग्जिट एंड एट द इनलेट, क्योंकि एयर वॉशर में दोस्तों डब्ल्यूबीटी सेम रहने वाला है। आंसर बता दीजिएगा दोस्तों आप लाइव चैट में जल्दी से, आई एम एक्सपेक्टिंग आंसर फ्रॉम ऑल, आई एम एक्सपेक्टिंग आंसर। देखिए दोस्तों आप सभी आंसर करोगे इट विल डेफिनेटली मोटिवेट्स मी, बहुत बढ़िया 25, इट विल डेफिनेटली मोटिवेट मी इफ यू आर गोइंग टू आंसर एंड इट वुड कन्फर्म मी कि हाँ सभी को जो मैसेज था वो पहुंच चुका है, एक्सप्लेनेशन सभी को क्लियर हो चुका है। चलेगा तो यहाँ पे वेट बल्ब टेम्परेचर तो कॉन्स्टेंट है ना दोस्तों, एग्जिट पे वो 25 होगा, आई होप सभी का आंसर आ चुका है दोस्तों, 5 विल बी इक्वल्स टू डीबीटी माइनस योर वेट बल्ब टेम्परेचर 20, तो डीबीटी का वैल्यू दोस्तों यहाँ से आपके पास आने वाला है 25, आंसर हो चुका है दोस्तों सी। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं ये वाला, चलेगा अगले प्रॉब्लम आपके सामने है, नेक्स्ट प्रॉब्लम इज इन फ्रंट ऑफ यू। एयर लास्ट प्रॉब्लम से आपको एयर वॉशर का कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ है, वेट बल्ब डिप्रेशन, ड्राई बल्ब टेम्परेचर, वेट बल्ब टेम्परेचर की टर्मिनोलॉजी से आप अवेयर हो चुके हो। अब देखिएगा दोस्तों ये जो प्रॉब्लम आपके सामने है वेपर अब्जॉर्प्शन रेफ्रिजरेशन सिस्टम का प्रॉब्लम है, वेपर अब्जॉर्प्शन रेफ्रिजरेशन सिस्टम का सॉल्व कीजिएगा, एक बार प्रॉब्लम में समझा देता हूं क्या है। दिस इज अ वेपर अब्जॉर्प्शन रेफ्रिजरेशन सिस्टम, ठीक है, दिस इज अ हीट पंप, यहाँ पे देखिएगा दोस्तों हीट अब्जॉर्ब कर रहा है लोअर टेम्परेचर 250 डिग्री सेल्सियस से Q2 अमाउंट, इट इज रिजेक्टिंग द हीट एट 300 केल्विन, द अमाउंट ऑफ हीट इज Q1, द रेफ्रिजरेशन इफेक्ट ऑफ 100 वॉट, यहाँ पे Q2 का वैल्यू देखिएगा दोस्तों 100 वॉट दे रखा है, चलेगा रेफ्रिजरेशन इफेक्ट हमें दे रखा है तो मतलब Q2 हमें 100 वॉट दे रखा है, सारा क्वेश्चन आपको क्लियर हो चुका है दोस्तों। हीट रिजेक्शन इज अकरिंग एट 300 केल्विन, तो यहाँ पे आप हीट रिजेक्ट कर रहा है, ये वाला आपको बोला मिनिमम वैल्यू ऑफ हीट रिक्वायर्ड बोल रहा है दोस्तों, सॉल्व करके बताएगा क्या आंसर आ रहा है, वी विल बी सॉल्विंग दिस, स्टैंडर्ड प्रॉब्लम है, बहुत ही स्टैंडर्ड प्रॉब्लम है ये, क्विकली आपका रिवीजन होने वाला है इससे। क्या कॉन्सेप्ट रिवीजन होने वाला है दोस्तों, चेंज इन एंट्रोपी, एंट्रोपी का कॉन्सेप्ट आपका रिवीजन हो जाएगा दोस्तों इससे, चेंज इन एंट्रोपी ऑफ यूनिवर्स यू हैव टू मेक इट जीरो, क्योंकि आपको ये रिवर्सिबल हीट पंप आपको बताना मानना पड़ेगा, दिस इज अ रिवर्सिबल हीट पंप, चलेगा रिवर्सिबल हीट पंप है, यहां से आपको एंट्रोपी चेंज यूनिवर्स का हम जीरो कर देंगे, हमारा काम बन जाएगा। यहां पे 100 वोट है दोस्तों, मान लेता हूं जो ये 400 केल्विन है यहां से एक्स अमाउंट ऑफ हीट आ रहा है, यहां से एक्स अमाउंट ऑफ हीट आ रहा है, तो यहां से 100 वोट इसने अब्जॉर्ब किया, तो यहां रिजेक्ट कितना होगा एक्स प्लस 100, केवल और केवल दोस्तों यदि मैं एक्स का वैल्यू निकाल लूं तो काम बन जाएगा, मिनिमम वैल्यू ऑफ हीट रिक्वायर्ड इसने पूछा है दोस्तों, आप यहाँ पे एंट्रोपी चेंज कर दीजिए दोस्तों यूनिवर्स का जीरो, एंट्रोपी चेंज यूनिवर्स का जीरो कर दीजिए, आपका काम बन जाएगा। देखिएगा कैसे करना है, जब 400 केल्विन से दोस्तों एक्स अमाउंट ऑफ हीट रिजेक्ट होगा तो एंट्रोपी डिक्रीज होगा माइनस एक्स अपॉन 400, जब आपका ये 250 केल्विन जो टेम्परेचर है दोस्तों यहां से 100 वॉट हीट रिजेक्ट होगा तो यहां का एंट्रोपी भी कम होगा 100 अपॉन 250, जब ये तो 300 केल्विन है यहाँ पे x प्लस 100 अमाउंट ऑफ हीट ऐड होगा तो इसका एंट्रोपी बढ़ जाएगा, तो x प्लस 100 अपॉन 300, दिस नेट चेंज इन एंट्रोपी विल बी जीरो, आप यहां से दोस्तों x का वैल्यू निकालेंगे आपका काम बन जाएगा। एक सिंगल लाइन में मैंने आपको फंडा समझा दिया,
वेपर अब्जॉर्प्शन का प्रॉब्लम है, लेकिन आपको कंफ्यूज नहीं होना है, जब भी मल्टीपल सोर्सेज जिस तरीके से गिवन होंगे आपको ऐसे अप्रोच करना है। चलेगा, सॉल्व कर लेते हैं यहां पे हम, लेट्स सॉल्व दिस प्रॉब्लम। आसान, बहुत प्रॉब्लम आसान है, स्टैंडर्ड है। इसी टाइप का क्वेश्चन आपका थर्मो में भी पूछ सकता है। वो फंडा बस इतना सा है, या जब इसने मिनिमम वैल्यू पूछ दिया ना दोस्तों, मिनिमम वैल्यू ऑफ हीट रिक्वायर्ड, तो हमें इसको रिवर्सिबल हीट पंप ही मानना पड़ेगा। रिवर्सिबल हीट पंप क्यों मान रहे हैं दोस्तों, कि इसका काम क्या है कि इट हैव टू रिजेक्ट हीट एट दिस 300 केल्विन। ठीक है, अब हमें बोलना है मिनिमम वैल्यू ऑफ हीट इनपुट हम कितना दें, तो मिनिमम हीट इनपुट के लिए ये काम करे तो इसके लिए इस हीट पंप को रिवर्सिबल होना पड़ेगा। यदि ये रिवर्सिबल है, नेट एंट्रोपी हम यूनिवर्स का जीरो कर दिए हैं, यदि जैसे ही हमने नेट एंट्रोपी यूनिवर्स का जीरो किया हमारा काम बन गया। चलिएगा सॉल्व कर लेता हूं, एक्स का वैल्यू यदि आपका आ जाता है तो अप्लाई चोटे बताइएगा। फंडा मैंने आपको पूरा समझा दिया, नेट एंट्रोपी यूनिवर्स का जीरो कर दीजिएगा, काम बन जाएगा। सॉल्व कीजिएगा दोस्तों, बहुत बढ़िया दोस्तों, आंसर सॉल्व करके बताइएगा। इक्वेशन आपके सामने है, इक्वेशन आपके सामने है, स्टैंडर्ड इक्वेशन है। चलेगा, आई होप क्लियर है। यहां से जब आप एक्स का वैल्यू निकालोगे दोस्तों, आपका आंसर 80 वोट आने वाला है, आपका आंसर आ जाएगा। फंडा मैंने समझा दिया, आप कर सकते हो, बहुत बढ़िया। कपिल यादव जी का आंसर आ चुका है, सभी का आंसर आ जाएगा दोस्तों, कॉन्सेप्ट मैंने आपको समझा दिया। अगला प्रॉब्लम कर लेते हैं, अगला प्रॉब्लम आपके सामने है, क्विकली मैं आपको रिविजन कराने वाला हूं सारा, इसलिए हम थोड़ा स्पीड से चल रहे हैं दोस्तों, सारा आपका क्विक रिविजन होने वाला है। अगला जो प्रॉब्लम है दोस्तों, बेहतरीन प्रॉब्लम है आपको फंडा, अगले प्रॉब्लम से जो रिवीजन होने वाला है, अगले प्रॉब्लम से जो आपको रिवीजन होने वाला है साइकोमेट्री का, आपको कंप्लीट में स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी, रिलेटिव ह्यूमिडिटी का फंडा पूरा क्लियर हो जाएगा। बिल्कुल बढ़िया सभी, जय मिश्रा जी, बढ़िया सही आंसर आ रहा है सभी का, एब्सोल्युटली अमेजिंग। चलेगा, इस प्रॉब्लम से आपका कई फॉर्मूले क्लियर हो जाएंगे दोस्तों, रिलेटिव ह्यूमिडिटी, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी, सारा आपका क्विक रिवीजन हो जाएगा। देखिएगा प्रॉब्लम क्या है, मॉइस्ट एयर इज ट्रीटेड एज अ आइडियल गैस मिक्सचर ऑफ वाटर वेपर एंड ड्राई एयर। बहुत बढ़िया, बोल रहा है कि आइडियल गैस मान सकते हैं दोनों को, मॉलिकुलर वेट दोनों का दे रखा है। चलिए, टोटल प्रेशर दे रखा है 100, बहुत बढ़िया, टेम्परेचर दे रखा है 30 डिग्री सेल्सियस और रिलेटिव ह्यूमिडिटी हमें दे रखा है 55%। सैचुरेशन प्रेशर आपको दे रखा है दोस्तों, आपको बोल रहा है मास ऑफ वाटर वेपर पर केजी ऑफ ड्राई एयर। आप मुझे बता दीजिए दोस्तों, ये क्या पूछना चाह रहा है मेरे से, ये जो मास ऑफ वाटर वेपर पर केजी ऑफ ड्राई एयर, ये क्या पूछना चाह रहा है मेरे से, लाइव चैट में कोई बता सकता है? क्या ये स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी पूछना चाह रहा है? बिल्कुल बढ़िया, ये केवल और केवल दोस्तों स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी पूछना चाह रहा है, डायरेक्ट ना पूछ के आपको इनडायरेक्ट उसका डेफिनेशन दे दिया, डायरेक्ट ना बोल के इनडायरेक्ट डेफिनेशन दे दिया स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी का। चलिएगा, क्या होता है स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी, दैट इज 0.622 इनटू पीवी डिवाइड बाय पीटी माइनस पीवी। एक बात आपको बता देता हूं दोस्तों, आपको ये 0.622 आपने लिख लिया, वैसे तो आपका आंसर रेंज में लाई करेगा, दिस 0.622 क्या कहां से आता है, मास ऑफ वाटर अपॉन मास ऑफ एयर अपॉन मास ऑफ एयर। इसने मास ऑफ वाटर भी दे दिया है दोस्तों, मॉलिक्यूलर वेट 18 और यानी एयर का भी दे दिया है। तो आपका बिल्कुल एग्जैक्ट यदि आपको आंसर चाहिए, यदि बिल्कुल एग्जैक्ट आपको आंसर चाहिए तो आप फॉर्मूला यूज करना चाहिए आपको, 18 अपॉन 28.84 इंटू पीवी अपॉन पीटी माइनस पीवी, क्योंकि वैसे तो आपका आंसर रेंज में लाई करेगा, इतना रेंज वो देंगे, इतना रेंज वो देंगे, बट मैं फिर भी आपको बता रहा हूं, क्योंकि जब आप ये वाला वैल्यू निकालेंगे ना दोस्तों, 18 अपॉन दिस, इसका वैल्यू आपका आता है 0.6241। ठीक है, चलिए, वैसे थ्री डिजिट के बाद आ रहा है तो इतना एरर नहीं होगा आपका प्रॉब्लम में, आंसर आपका रेंज के अंदर लाई करेगा। चलिए फंडा देख लेते हैं पहले प्रॉब्लम में, फंडा सिंपल सा है, आपको सारे फॉर्मूले रिलेटिव ह्यूमिडिटी के भी अप्लाई हो जाएंगे और स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी का भी अप्लाई हो जाएगा, आपका प्रॉब्लम बन जाएगा। चलिए
आपको सीधा सीधा गिवन है रिलेटिव ह्यूमिडिटी 55% है, 0.55 दैट इज इक्वल टू दोस्तों पीवी अपॉन पीवीएस, पीवी अपॉन पीवीएस। हर टॉपिक के क्वेश्चन लेके आया हूँ दोस्तों मैं आज, हर टॉपिक के आपको क्वेश्चन मिलेंगे। स्टार्टिंग से आप देख रहे हो, आपको वीसीआरएस में लगभग टॉपिक के हमने क्वेश्चन किए, वेपर अब्जॉर्प्शन भी हमने कर लिया है, साइकोमेट्री क्वेश्चन कर रहे हैं, तो क्विकली मैं सारा सब्जेक्ट आपको फॉर्मूलाज क्वेश्चन से रिवाइज करवा रहा हूँ। इससे आपको रिलेटिव ह्यूमिडिटी 55% गिवन था, आपका रिवीजन हो गया। रिलेटिव ह्यूमिडिटी का फॉर्मूला दैट विल बी इक्वल टू पीवी अपॉन पीवीएस, पीवी निकाल लेते हैं। पीवीएस क्या दे रखा है, सैचुरेशन प्रेशर दोस्तों दे रखा है 4246, 4246 किलो पास्कल में ले लेते हैं, तो किलो पास्कल में हो जाएगा 4.246। यहां से आप पीवी निकाल सकते हो, बहुत बड़े दोस्तों। यदि आपका पीवी का आंसर आता है लाइव चैट में बताइएगा, जैसे ही आपका पीवी आ जाता आप यहां सब्सटीट्यूट करेंगे 0.55 रिलेटिव ह्यूमिडिटी दैट इज पीवी अपॉन पीवीएस, आपका दे रखा था 4.426। यहां से आप पीवी निकाल लीजिएगा, फिर आप ये वाला अप्लाई कीजिएगा, सॉल्व करके लाइव चैट में बताइएगा। ये सॉल्व करेंगे आपका आंसर पीवी का आएगा दोस्तों 2.3353। बहुत बढ़िया, कपिल यादव जी का आ चुका है, बहुत बढ़िया। फिर हम मल्टीप्लाई कर देंगे, आप मेरे साथ मल्टीप्लाई भी करिए दोस्तों, कैलकुलेशन भी करिए आप ये समझिए कि आप बिल्कुल प्रैक्टिस कर रहे हो लाइव। कैलकुलेशन आपको करना है मेरे साथ, चेक करना है जो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ वो सही लिख रहा हूँ या फिर मैं गलत ही लिख दे रहा हूँ। 2.3353 यहाँ से जब आप सॉल्व करने वाले हैं दोस्तों आपका स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी आ जाएगा। गेट का 2 मार्क्स का क्वेश्चन है, गेट का 2 मार्क्स का क्वेश्चन आप इसी टाइप में आने वाला है, आप निकाल लोगे दोस्तों। अगला प्रॉब्लम कर लेते हैं, अगला प्रॉब्लम आपके सामने है, अगला प्रॉब्लम आपके सामने है। कॉन्सेप्ट इससे आपको बहुत अच्छा खासा सीखने को मिलने वाला है, नेक्स्ट प्रॉब्लम से आपको अच्छा खासा कॉन्सेप्ट सीखने को मिलने वाला है दोस्तों, आप ट्राई कीजिएगा प्रॉब्लम को। बेहतरीन कॉन्सेप्ट आपको यहां पे सीखने को मिलेगा विद द हेल्प ऑफ दिस प्रॉब्लम। वन बाय वन आपको अभी आईसी के क्वेश्चंस कराने वाला हूं, फिर हम पावर प्लांट के क्वेश्चंस पे आ जाएंगे दोस्तों। वन बाय वन हम फिर आईसी फिर पावर प्लांट क्विक रिवीजन करा दूंगा, 1.5 आवर और बाकी हमारा, विद इन 1.5 आवर वी विल बी क्विकली रिवाइजिंग ऑल दीज थिंग्स। अभी आप 30 क्वेश्चन और प्रैक्टिस कर सकते हो मेरे साथ, और उन 30 क्वेश्चन से आपका पूरा सब्जेक्ट आपका कवर हो जाएगा। ये देखिएगा प्रॉब्लम कैसे करना है, समझ लेते हैं प्रॉब्लम में क्या है। वी आर हैविंग अ मॉइस्ट एयर, प्रेशर दे रखा है दोस्तों। अब मॉइस्ट एयर को हमने कंप्रेस किया दोस्तों, कितने प्रेशर तक, 500 किलो पास्कल तक। पहले प्रेशर था दोस्तों 100, कंप्रेस करके हमने कर दिया 500। कंप्रेस करने के बाद दोस्तों वी आर डूइंग कूलिंग, हमने उसको कूल करके दोस्तों 35 डिग्री तक ले आए हम एयर को। चलिए, एयर एट द एंट्री टू द आफ्टर कूलर इज अनसेचुरेटेड एंड बिकम्स जस्ट सेचुरेटेड एट द एग्जिट ऑफ आफ्टर कूलर। देखिएगा दोस्तों, यदि मैं यहां पे डॉम बनाता हूं तो कंप्रेसर के बाद मान लेते हैं दोस्तों एयर यहां पे है, तो अनसेचुरेटेड है, यहां पे एयर हमारा अनसेचुरेटेड है। लेकिन जब ये जो इंटर कूलर है इसके एग्जिट के ऊपर कह रहा है कि एयर इज योवर सैचुरेटेड, यहां पे जो एयर है दोस्तों एट द एग्जिट ऑफ इंटर कूलर दैट इज योवर सैचुरेटेड। सैचुरेशन प्रेशर दोस्तों वाटर का दे रखा है 35 डिग्री सेल्सियस पे 5.628। यहां पे दोस्तों सैचुरेशन प्रेशर इज गिवन टू यू दैट पी वी एस दैट इज गिवन टू यू 5.628। आप मुझे बता दीजिएगा दोस्तों, यदि एयर यहां पे जो सैचुरेटेड है, जो एयर यहां पे सैचुरेटेड है, इसका सैचुरेशन प्रेशर इज नथिंग बट दिस वेपर प्रेशर, इज नथिंग बट द पीवी यहां पे, क्योंकि यहां पे एयर सैचुरेटेड है दोस्तों, सो दैट इज नथिंग बट योवर वेपर प्रेशर एट योवर अनसेचुरेटेड पोर्शन। क्योंकि ये जो लाइन है दोस्तों दिस इज योवर कॉन्स्टेंट प्रेशर लाइन, दिस इंटरकूलर जो डिवाइस है दोस्तों दैट इज योवर कॉन्स्टेंट प्रेशर डिवाइस। चलिएगा, तो यहां पे आप पीवी का वैल्यू आप निकाल चुके हो दोस्तों, ये स्टेट 2 है, ये स्टेट 1 है दोस्तों। एट
एट टू दोस्तों, एट स्टेट टू आपको पीवी का वैल्यू पता चल चुका है, दैट इज 5.628। आपसे पूछ कर रहे दोस्तों पार्शियल प्रेशर ऑफ वाटर वेपर पूछ रहे दोस्तों एट एंट्री टू द कंप्रेसर। आपसे दोस्तों पीवी वन पूछ रहा है, ये आपको पीवी टू पता है। आप मुझे बता दीजिएगा दोस्तों पीवी टू आपको पता है, पीवी वन कैसे निकाल पाएंगे। यदि आपको आंसर पता आप लाइव चैट में बताइएगा, ऑप्शन आपके सामने है ए बी सी डी। यदि आपका आ चुका है तो ऑप्शन बताइएगा। एक्सप्लेन मैं यहां पे कर दे रहा हूं आपके लिए, एक्सप्लेन यहां पे मैं कर दे रहा हूं, पूरा फंडा आपको क्लियर हो जाएगा यहां पे। आप मुझे बता दीजिएगा दोस्तों ये जो कंप्रेसर मैंने लगा दिया है, ये जो कंप्रेसर मैंने यहां पे लगाया है, यहां से टोटल प्रेशर मैंने बढ़ा दिया है। यहां टोटल प्रेशर था 100 और मैंने टोटल प्रेशर इंक्रीज करके कर दिया 500। यदि मैं टोटल प्रेशर बढ़ा रहा हूं दोस्तों तो क्या वेपर प्रेशर भी नहीं, वेपर प्रेशर भी बढ़ेगा? बिल्कुल बढ़ेगा दोस्तों, टोटल प्रेशर बढ़ा रहे हैं तो, बिकॉज टोटल प्रेशर दोस्तों दैट इज योअर सम ऑफ वेपर प्रेशर प्लस योअर एयर प्रेशर। यदि आप ये 5 times कर दोगे दोस्तों, 100 था पहले, सो दैट इज पीवी वन प्लस योअर पार्शियल प्रेशर ऑफ एयर। ये आपने 500 कर दिया तो ये भी 5 times होगा दोस्तों, दिस विल ऑल्सो बी 5 times पीवी टू प्लस योअर पार्शियल प्रेशर एट टू। ये जो पीवी टू है दोस्तों दिस इज 5 times पीवी वन, बिकॉज टोटल प्रेशर आपका 5 times आप बढ़ा चुके हो। बिल्कुल बढ़िया, यदि आपको ये लॉजिक लगा लिया दोस्तों पीवी टू दिस इज 5 times पीवी वन, तो आप बता दीजिए पीवी टू तो आपको पता है, इसको 5 से डिवाइड कर दीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा बी। कॉन्सेप्ट क्लियर है? कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप लाइव चैट में बताइएगा। सारा फंडा मैंने आपको समझा दिया है प्रॉब्लम में, एक एक करके आपको सारे फंडे यहाँ पे क्लियर हो जाने वाले हैं दोस्तों विद आपका देखिएगा क्वेश्चंस, विद क्वेश्चंस, क्वेश्चंस भी क्लियर होंगे, फॉर्मूले भी क्लियर होंगे वन बाय वन। यदि आप इतने ही टाइम में, आप अभी देखिए इतने कम टाइम में हम पूरा VCRS कंप्लीट आपका वेपर अब्जॉर्प्शन साइकोमेट्री के इतने सारे क्वेश्चंस देख चुके हैं कि आपका वो पूरा RAC का एक जस्ट क्विक रिवीजन हो चुका है। क्या सीखने को मिला दोस्तों इस क्वेश्चन से? इस क्वेश्चन से बहुत कुछ आपको सीखने को मिल चुका है दोस्तों। क्या क्या सीखने को मिले ये मैं आपको एक बार क्विकली बता रहा हूँ, गेट में आपका क्या हेल्प किया इस क्वेश्चन ने, क्या हेल्प कर सकता है। देखिएगा इंटरकूलर है, इंटरकूलर है यहाँ पे दोस्तों, यहां पे आपको जो सैचुरेटेड प्रेशर दे रखा था दैट विल बी इक्वल टू वेपर प्रेशर एट स्टेट टू, ये बात सीखने को मिला। दूसरा बात, यदि टोटल प्रेशर कंप्रेसर में 5 times हुआ तो वेपर प्रेशर भी 5 times हो चुका है। दो कॉन्सेप्ट आपको सीखने को मिले दोस्तों, बहुत बढ़िया। अगला प्रॉब्लम देख लेते हैं क्विकली, मैंने आपको सारे फंडे समझा दिए दोस्तों, RAC के एक एक बेहतरीन क्वेश्चन हमने किए हैं, एक एक RAC के बेहतरीन क्वेश्चन हमने किए हैं विद क्विक फॉर्मूला रिवीजन। अब अगला प्रॉब्लम हम IC इंजन पे आ चुके हैं, क्विकली मैं आपको सारा फंडा क्लियर कर दूंगा विद ऑल द एक्सप्लेनेशन यू विल बी गेटिंग। किसी भी टॉपिक में यदि आपको फॉर्मूले में दिक्कत है वो भी आप बता सकते हो, आई विल बी डिस्कसिंग ऑल दिस थिंग्स। लाइव चैट में आप अपनी क्वेरी पूछ सकते हो। ये वाला प्रॉब्लम है दोस्तों ऑटो साइकिल का प्रॉब्लम है, सॉल्व कीजिएगा। यहाँ पे गेट में 2 marks का प्रॉब्लम इसी टाइप का आता है, ऑटो साइकिल IC इंजन आपका हल्का सा टॉपिक है दोस्तों, केवल और केवल ऑटो साइकिल पढ़ लेना, आपको डीजल साइकिल पढ़ लेना है। ऑटो में आपका एफिशिएंसी पूछेगा, डीजल में आपका एफिशिएंसी पूछ लेगा। उसके बाद ऑटो और डीजल दोस्तों दोनों साइकिल आप कर लेते हो, उसके बाद आपका दोस्तों वो मोटरिंग टेस्ट वाला क्वेश्चन पूछता है, मोटरिंग टेस्ट वाला क्वेश्चन पूछता है, या फिर आपका ब्रेक डायनामोमीटर का क्वेश्चन पूछता है। सारे लेके आया हूं दोस्तों, क्विक रिवीजन करा दूंगा। सॉल्व कीजिएगा इस प्रॉब्लम को। वी आर हैविंग अ एयर स्टैंडर्ड ऑटो साइकिल दोस्तों, डेली हम लाइव आते हैं दोस्तों 5 PM पे आप लाइव आ सकते हो। कंप्लीट हमने सारा सिलेबस कवर कर दिया है, अभी हम सेकंड टाइम रिवीजन कर रहे हैं। यूट्यूब पे आप प्लेलिस्ट देखोगे कंप्लीट रिवीजन बाय आशीष कौशिक, आपको बिल्कुल कंप्लीट वीडियोस मिल जाएंगी, आप क्विक रिवीजन कर सकते हो। यहाँ पे एयर स्टैंडर्ड ऑटो साइकिल है दोस्तों, एयर का जो सप्लाई प्रेशर है दैट इज 0.1 MPa एंड टेम्परेचर इज गिवन टू यू। गामा का वैल्यू ये तो पता ही है, आर का वैल्यू दे रखा है, चलिए आर इज योर स्पेसिफिक गैस कांस्टेंट लिखा हुआ है आपको पता ही है। कंप्रेशन रेशियो भी दे रखा है ऑटो साइकिल में और मैक्सिमम टेम्परेचर दे रखा है। पूछा क्या है? हीट सप्लाइड, निकाल लेते हैं, आसान है।
कर लेते दोस्तों। चलिए ऑटो साइकिल बना के आपको एक बार रिवीजन करा देता हूँ। दिस इज योर कंप्रेशन प्रोसेस 1 to 2। कांस्टेंट वॉल्यूम पे हम यहाँ पे हीट ऐड करने वाले हैं दोस्तों। जस्ट मैं क्विक रिवीजन करा रहा हूँ, क्वेश्चन में तो कुछ भी नहीं है। दिस इज योर एक्सपेंशन प्रोसेस दोस्तों एंड दिस इज योर हीट रिजेक्शन प्रोसेस। दिस इज योर Q1। चलेगा दोस्तों, दिस इज योर कंप्रेशन। क्लॉकवाइज साइकिल में ड्रॉ करूंगा क्योंकि ये आपका इंजन है, राइट। अगला देख लीजिएगा दोस्तों, आपको केवल और केवल यहां पे सिस्टम में साफ साफ आपको कंप्रेशन रेशियो पूछा, कंप्रेशन रेशियो गिवन था R, तो दैट इज नथिंग बट योर V1 बाई V2, दैट वॉज गिवन टू मी, दैट इज 8। एयर का जो इनलेट पे टेम्परेचर है दोस्तों, दैट इज 308। आप मुझे बता दीजिएगा दोस्तों, आफ्टर कंप्रेशन, ये जो कंप्रेशन जो प्रोसेस होता है वो रिवर्सिबल एडियाबेटिक होता है। क्विक सारा रिविजन हो जाएगा। यदि रिवर्सिबल एडियाबेटिक होता है, आप इक्वेशन लगा दीजिए T2 by T1, दैट इज V1 by V2 रेस टू पावर गामा माइनस वन। गामा का वैल्यू 1.4 साफ साफ दे रखा है, आपको अपने हिसाब से भी नहीं लेना है, दे रखा है 0.4। चलिएगा दोस्तों, T2 बता दीजिए लाइव चैट में जल्दी से। 308 इंटू V1 by V2 कंप्रेशन रेशियो होता है रेस टू पावर 0.4। क्विकली आप अप्लाई कर लेंगे सारे फॉर्मूले मेरे साथ, चलेगा। आपने T2 कैलकुलेट कर लिया है। T2 का वैल्यू आता है लाइव चैट में बताएगा 707। बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही है कपिल यादव जी का आंसर, बिल्कुल सही है आपका आने वाला है दोस्तों। मार्कर चेंज कर लेता हूं, यहां पे आपका आंसर आएगा 707.6 केल्विन। बहुत बढ़िया, यदि आप T2 निकाल लेते हो, आप मुझे बता दीजिएगा दोस्तों, आपसे पूछा था हीट एडिड, हीट सप्लाइड टू द इंजन, मतलब क्यों पूछ रहा आपसे। हीट यहाँ पे कैसे ऐड कर रहे हो आप, कांस्टेंट वॉल्यूम पे ऐड कर रहे हो दोस्तों हीट। यदि कांस्टेंट वॉल्यूम पे हीट ऐड करोगे तो दैट इज योर CV into delta T, दैट इज नथिंग बट CV into T3 minus T2। T3 इज नथिंग बट योर T max, यहां का जो टेम्परेचर दोस्तों, दैट इज नथिंग बट योर T max जो गिवन है, गिवन है दोस्तों 2660, T max इज गिवन। सीवी का वैल्यू कैसे निकालोगे, क्या सीवी आप अपनी मन मर्जी से ले लोगे दोस्तों। जनरली तो देखो, इस प्रॉब्लम में तो इतना एरर नहीं आएगा, इस प्रॉब्लम में तो इतना एरर नहीं आएगा, क्योंकि दोस्तों आप सीवी का वैल्यू लोगे, आपको रटा होता है 0.717। लेकिन दोस्तों इस प्रॉब्लम में एरर नहीं आ रहा, लेकिन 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 यदि यहां पे एयर की जगह दूसरा फ्लूड चेंज कर देगा तो आपका गलत हो जाएगा। फिर आपको आर भी दे रखा है, आपको गामा भी दे रखा है, तो सीवी का वैल्यू निकालो तो बेटर है, आपका आंसर बिल्कुल एग्जैक्ट आएगा फिर। चलेगा, सीवी का वैल्यू आपको 0.717, इसमें तो दोस्तों इतना एरर नहीं देगा, लेकिन बेटर है कि आप सीवी का वैल्यू आर अपॉन गामा माइनस वन करके यूज करो, क्योंकि प्रॉब्लम में, क्योंकि आर इज गिवन टू यू, गामा इज गिवन टू यू, दैट्स व्हाई आई एम प्रेफरिंग दिस सीवी। तो आर अपॉन गामा माइनस वन इंटू योवर T3 minus T2, दिस इज योवर हीट एडेड। आर का वैल्यू दे रखा था दोस्तों, दैट वॉज 288, गामा माइनस वन ये 0.4, T3 दे रखा था मैक्सिमम टेम्परेचर 2660, T2 दे रखा था दोस्तों आपने, T2 आपने कैलकुलेट कर लिया था लाइव चैट में 707। चलेगा, आपका क्यू का वैल्यू आ जाएगा। बहुत बढ़िया आंसर आ चुका है कपिल यादव जी का 1409। बहुत बढ़िया, बाकी ब्लॉग भी आंसर कीजिएगा दोस्तों, यदि आपका आंसर आ जाता है लाइव चैट में आप जरूर बताइएगा। अगला प्रॉब्लम आपके सामने है, तो लास्ट जो प्रॉब्लम हमने किया, क्या क्या सीख लिया आपने, लास्ट प्रॉब्लम जो हमने किया उससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिला है। एफिशिएंसी आपने कैलकुलेट कर, यहाँ पे आपको देखिएगा हीट सप्लाइड वगैरह सारा फंडा क्लियर हो गया, कंप्रेशन रेशियो का आपका रिवीजन हुआ, टेम्परेचर और ये जो आइसेंट्रॉपिक एक्सपेंशन में, आइसेंट्रॉपिक कंप्रेशन में इक्वेशन लगाया, तो क्विकली कई फॉर्मूले आपने अप्लाई कर लिए। चलिएगा अगला देख लेते हैं, इसी तरीके से हमारा पूरा रिविजन होने वाला है। If you have any query and any suggestion regarding the lectures, you are most welcome. You can write down your query and suggestion and your feedback in the live chat. आपका कोई भी feedback है, query है, suggestion है, आप live chat में जरूर लिख के बताइएगा। We will be definitely implementing them. बहुत बढ़िया कपिल यादव जी का आंसर बिल्कुल सही था लास्ट प्रॉब्लम का। अगला प्रॉब्लम आपका, हम CI इंजन पे आ चुके। देखिए दोस्तों, मैंने आपको एक डीजल ऑटो साइकिल का क्वेश्चन करा दिया, ये वाला यदि आप क्वेश्चन करेंगे ना,
ये वाला क्वेश्चन करेंगे, आपको बहुत सारे फंडे क्लियर होने वाले दोस्तों इस क्वेश्चन से। पहले ही बता देता हूं क्या क्या क्लियर हो जाएगा इससे, क्या क्या रिविजन होने वाला है। कंप्रेशन रेशियो, एक्सपेंशन रेशियो, कट ऑफ रेशियो, तीनों रेशियो क्लियर हो जाएंगे। एफिशिएंसी का फॉर्मूला आपका रिवीजन हो जाएगा। अब बताओ एक ही क्वेश्चन में आपके पांच फॉर्मूले तो रिवीजन हो ही गए ना, आर का, एक्सपेंशन रेशियो का, कट ऑफ रेशियो का, डीजल साइकिल में एफिशिएंसी का, तो इतने चारों फॉर्मूले इस क्वेश्चन से रिवीजन हो जाएंगे। चलिएगा दोस्तों, एक क्वेश्चन से आपके चार फॉर्मूले भी रिवीजन हो रहे हैं दोस्तों। हम यहाँ पे क्वेश्चन कर रहे हैं 30, आपके 30 × 4 120 फॉर्मूले विद इन 2 आवर्स, 2.5 आवर रिवीजन हो रहे हैं दोस्तों। और विद केवल फॉर्मूले नहीं, क्वेश्चन में आप कैलकुलेट भी कर रहे हो, यू आर ऑल्सो कैलकुलेटिंग, तो डेफिनेटली इट विल गिव यू वेरी मच एडवांटेज फ्रॉम योर अदर कॉम्पिटिटर्स, बहुत एडवांटेज आपको मिलने वाला है। प्रॉब्लम देखिएगा, यहाँ पे मैं बता देता हूँ, वी आर हैविंग अ प्रॉब्लम ऑफ कंप्रेशन इग्निशन इंजन, CI इंजन, मतलब डीजल साइकिल का प्रॉब्लम है दोस्तों। इनलेट एयर प्रेशर आपको 1 bar दे रखा है, प्रेशर एट द एंड ऑफ द आइसेंट्रॉपिक कंप्रेशन इज 32 bar। चलेगा, पहले डीजल साइकिल बना ही देता हूँ रिविजन के लिए। PV डायग्राम बना रहा हूँ यहाँ पे, दिस इज योअर कंप्रेशन प्रोसेस फ्रॉम state 1 to state 2, आइसेंट्रॉपिक कंप्रेशन होता है। कॉन्स्टेंट प्रेशर पे दोस्तों यहाँ पे आप हीट ऐड करते हो, दिस इज योअर Q1, के बाद आपका यहाँ पे एक्सपेंशन होगा और कॉन्स्टेंट वॉल्यूम पे यहाँ पे हीट रिजेक्ट हो जाएगा। चलेगा, यदि ये फंडा आपको क्लियर है इतना, आपसे एफिशिएंसी पूछ रहा है, चलिए एफिशिएंसी बाद में निकालेंगे, पहले हमें कंप्रेशन रेशियो तो पता चल जाए, कंप्रेशन रेशियो बताया ही नहीं हुआ इसने, केवल और केवल एक्सपेंशन रेशियो बता दिया और प्रेशर दे दिए दोनों। ये प्रेशर बोल रहा है कि दोस्तों कितना है, 32.42 bar, P1 का वैल्यू दे रखा है, क्या आप मुझे कंप्रेशन रेशियो बता सकते हो? P1 1 bar, कैलकुलेट कीजिएगा दोस्तों। कंप्रेशन रेशियो मैं निकाल दे रहा हूं यहां पे, देखिएगा कैसे निकालेंगे। PV raised to power gamma लगा के मैं कंप्रेशन रेशियो निकाल दूंगा, देखिएगा दोस्तों, P2 by P1 दैट इज नथिंग बट दोस्तों P1 by V2 raised to power gamma, P1 by V2 इज नथिंग बट योर कंप्रेशन रेशियो। चलिए मैं कैलकुलेशन, हाँ कंप्रेशन रेशियो निकाल दिया 11.99, बहुत बढ़िया दोस्तों, कपिल यादव जी ने बिल्कुल सही कैलकुलेशन किया। ठीक है, P2 by P1 का वैल्यू आपको दे रखा था, दैट इज योर 32.42, P1 आपका 1 है, रेस टू पावर आपका 1/1.4 होगा, तो दैट इज यू विल बी गेटिंग 12। ठीक है, कंप्रेशन रेशियो आपका 12 आ गया दोस्तों। यदि कंप्रेशन रेशियो दोस्तों आपका 12 आ चुका है, इसमें देखिएगा दोस्तों, यहां से यहां तक दोस्तों आपका होता है ये कट ऑफ रेशियो, इससे आगे आपका यहां से यहां तक एक्सपेंशन हुआ है, तो दिस इज योर रो, सॉरी दिस इज योर RE, बिकॉज दिस इज एक्सपेंशन रेशियो। R जो होता है कंप्रेशन रेशियो, दिस इज रो टाइम्स योर एक्सपेंशन रेशियो। R देखिए कितने फॉर्मूले रिविजन हो गए दोस्तों, रो आपका देखिएगा दोस्तों कट ऑफ रेशियो, RE आपको एक्सपेंशन रेशियो, R आपका कंप्रेशन रेशियो, 34.36 क्या आया, 34.36 कपिल यादव जी, चलेगा। आपने दोस्तों जैसे ही R कंप्रेशन रेशियो निकाल लिया, डीजल साइकिल का आप तो एफिशिएंसी का फॉर्मूला लगा दीजिए, देखिएगा कंप्रेशन रेशियो आपका आ चुका है 12, एक्सपेंशन रेशियो दे रखा था 8, डीजल साइकिल का एफिशिएंसी का फॉर्मूला क्या होता है, देखिए 1 - 1/r⁻¹⁻⁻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 
नहीं आएगा, डीजल का आपका, डीजल का इतना कम नहीं आएगा आपका एफिशिएंसी, वन माइनस वन अपॉन, कैलकुलेशन कीजिएगा दोस्तों आप सभी, गलत नहीं करना। सिमिलर क्वेश्चन आपका गेट में आ सकता है, बता रहा हूं 2020 में भी गेट में क्वेश्चन पूछा था, गेट में 2020 में ही क्वेश्चन पूछा था, बोला था डीजल साइकिल की एफिशिएंसी का डिफरेंस बता दो, डीजल साइकिल की एफिशिएंसी का डिफरेंस बता दो अलग अलग कंप्रेशन रेशियो पे। तो यदि आपको ये फॉर्मूला याद होता, आप इस तरीके से अप्लाई करे हो, आपने किया हुआ होता तो आप कर लेते। रो का वैल्यू आप कैसे निकालोगे यहां से, रो इज योवर आर अपॉन आर ई, तो दैट इज योवर 12/8, दैट इज योवर 1.5 चलेगा, तो 1.5 रेज टू पावर 1.4 माइनस 1 अपॉन 1.4 इंटू 1.5 माइनस 1, यू विल बी गेटिंग
59.6%, 59.6, सारा मैंने डेटा लिख दिया दोस्तों, अभी सारा आपका रिवीजन हो गया, क्विक कॉन्सेप्ट आई होप क्लियर है। अगला प्रॉब्लम कर लेते हैं, अगला जो प्रॉब्लम होने वाला है दोस्तों अगेन बहुत ही स्टैंडर्ड प्रॉब्लम है, इससे भी आपको अच्छे खासे फंडे क्लियर होंगे, अच्छे खासे फंडे आपको अगले क्वेश्चन से क्लियर हो जाएंगे। मीन इफेक्टिव प्रेशर आपको कैलकुलेट करना है, तो देखिएगा दोस्तों हमने लास्ट क्वेश्चन किया एसआई इंजन पे, पूरा आपको कंसेप्ट क्लियर हुआ, ये लास्ट क्वेश्चन हमने किया पूरा डीजल साइकिल पे, उससे आपको पूरा फंडा क्लियर हुआ एफिशिएंसी का। अगला हम यहाँ पे करने जा रहे हैं दोस्तों इंडिकेटेड मीन इफेक्टिव प्रेशर, इसमें बहुत सारी एफिशिएंसी आपको दे रखी है, आपको ये चेक करना है, यदि ये क्वेश्चन आप कर लेते हो ना दोस्तों मतलब आपके फंडे क्लियर हैं, इन सभी एफिशिएंसी का आपको मतलब क्लियर है। क्वेश्चन आप पढ़िए और करके बताइएगा दोस्तों, एक्सप्लेन मैं आपको करने वाला हूँ, ट्राई कीजिएगा ये वाला प्रॉब्लम, बहुत अच्छा प्रॉब्लम है। चलेगा प्रॉब्लम देख लेते हैं क्या कह रहा है, फ्यूल एयर रेशियो दे रखा है मुझे, इससे आपको बहुत सारा रिवीजन होने वाला है दोस्तों, इस क्वेश्चन से आपके मल्टीपल फॉर्मूले रिवीजन होने वाले हैं। फ्यूल एयर रेशियो तो आपको पता चल गया, दैट इज मास ऑफ फ्यूल अपॉन मास ऑफ एयर, आप बिल्कुल कूल माइंड से सुनिए दोस्तों एक्सप्लेनेशन और आपको सारा रिवीजन हो जाएगा। चलिए बिल्कुल आप ठंडे दिमाग से सुनिएगा, आपका सारा रिवीजन होने वाला है। फ्यूल एयर रेशियो आपका दे रखा है 0.05, ठीक है। उसके बाद आपसे बोल रहे दोस्तों वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी 90%, ये वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी क्या होता है, दैट इज योर एक्चुअल वॉल्यूम टू द स्वैप्ड वॉल्यूम, ये दे दिया मुझे 0.9। अब बोल रहे इंडिकेटेड थर्मल एफिशिएंसी, ये भी लिख लेते हैं, चलो इस सब कुछ ही बता रहा है, दैट इज योर इंडिकेटेड पावर अपॉन योर मास ऑफ फ्यूल इनटू कैलोरीफिक वैल्यू। चलिएगा दोस्तों ये जो इंडिकेटेड पावर है इसको मैं क्या लिख सकता हूं दोस्तों, इंडिकेटेड मीन इफेक्टिव प्रेशर इंटू स्वैप्ड वॉल्यूम, ये भी तो लिख सकता हूं इंडिकेटेड पावर का। देखिए कितने फॉर्मूले मैंने यहाँ पे आपको रिवीजन करा दिए हैं। उसके बाद बोल रहा है कैलोरीफिक वैल्यू, तो डेटा देना ही पड़ेगा इसको, नहीं तो सॉल्व नहीं होगा। डेंसिटी ऑफ एयर 1 दे रखा है, आपसे बोल रहे दोस्तों टेल मी द इंडिकेटेड मीन इफेक्टिव प्रेशर, आपसे ये इंडिकेटेड मीन इफेक्टिव प्रेशर जानना चाह रहा है। चलिए कैलकुलेट कर लेते हैं, ये दे रखा है इंडिकेटेड थर्मल एफिशिएंसी दे रखा है कितना 0.3, बहुत बढ़िया। इंडिकेटेड मीन इफेक्टिव प्रेशर दोस्तों ये हमें निकालना है, स्वैप्ट वॉल्यूम चलिए अभी नहीं पता इसको होल्ड करके रखते हैं, मास ऑफ फ्यूल इनटू कैलोरीफिक वैल्यू दोस्तों, इनटू कैलोरीफिक वैल्यू, चलिए इतना डेटा आपको क्लियर है। अब आप मुझे बताइएगा दोस्तों कैलोरीफिक वैल्यू का डेटा दे रखा है, चलिए ये डाल देते हैं 45 × 10³, ये आ जाएगा। अब मास ऑफ फ्यूल तो नहीं पता आपको, मास ऑफ फ्यूल नहीं पता दोस्तों, लेकिन मास ऑफ फ्यूल फ्यूल एयर रेशियो दे रखा है, तो यहां से आप सब्स्टिट्यूट तो कर सकते हो, यहां से आप सब्स्टिट्यूट कर सकते हो ना। चलिएगा दोस्तों तो पहले मास ऑफ एयर निकाल लेते हैं, मास ऑफ एयर निकाल लेते हैं, मास ऑफ एयर क्या होगा दोस्तों, डेंसिटी इनटू वॉल्यूम, डेंसिटी इनटू वॉल्यूम, लेकिन वॉल्यूम तो एक्चुअल वाला वॉल्यूम लेंगे ना दोस्तों, तो एक्चुअल वॉल्यूम लेने के लिए यहां पर वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी भी दे दिया इसने, एक्चुअल वॉल्यूम लेने के लिए दोस्तों यहां पर वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी भी दे दिया, तो इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ना। चलेगा तो डेंसिटी ऑफ एयर इज 1, साफ साफ इसने लिखा है दोस्तों 1 kg/m³, डेंसिटी इज 1, एक्चुअल वॉल्यूम लेने के लिए दोस्तों वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी इनटू स्वैप्ट वॉल्यूम हो जाएगा, वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी 0.9 इनटू योर स्वैप्ट वॉल्यूम। चलेगा दोस्तों तो मास ऑफ एयर आपका आ चुका है दोस्तों, मास ऑफ एयर यहां से आ चुका है, दैट इज योर 0.9 इनटू वीएस। यदि मास ऑफ एयर आपने निकाल लिया 0.9 इंटू वी एस, तो यहां से आपके पास मास ऑफ फ्यूल आ जाएगा, दैट विल बी इक्वल्स टू 0.045 इंटू वी एस। सारा फंडा क्लियर हो चुका है, देखिएगा दोस्तों
आई होप मैंने अच्छे से लिख दिया है। यहां से आपको सारा डेटा दे रखा था। सबसे पहले मैंने क्या किया, सबसे पहले मैंने यहाँ पे मास ऑफ एयर निकाला डेंसिटी इनटू वॉल्यूम करके, पता है मुझे। लेकिन दोस्तों ध्यान रखना, वॉल्यूम एक्चुअल वॉल्यूम लेंगे, यदि एक्चुअल वॉल्यूम लेंगे तो वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा मुझे, क्योंकि एक्चुअल वॉल्यूम इज योर वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी मल्टीप्लाइड बाई स्वैप्ड वॉल्यूम। तो वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी कितना दे रखा था, 90% इनटू स्वैप्ड वॉल्यूम, तो दैट इज 0.9 VS। चलिए फिर यहां पे मास डाल दीजिए 0.9 VS, तो मास ऑफ फ्यूल आ जाएगा आपका, क्योंकि फ्यूल एयर रेशियो दे रखा था। चलिए मास ऑफ फ्यूल आपने निकाल लिया, यहां पे सब्स्टिट्यूट कर दीजिएगा दोस्तों, आपका सारा प्रॉब्लम बन चुका है, सारा प्रॉब्लम बन चुका है दोस्तों। चलिए मैं यहां पे सॉल्व कर रहा हूं आपके लिए, यदि आपका आ जाता है आंसर तो बताना लाइव चैट में, किसी का भी आंसर आता लाइव चैट में बताइएगा। 0.3 इंडिकेटेड थर्मल एफिशिएंसी, दिस इज इंडिकेटेड मीन इफेक्टिव प्रेशर इनटू योर स्वैप्ड वॉल्यूम डिवाइड बाय मास ऑफ फ्यूल, मास ऑफ फ्यूल को हम निकाल चुके हैं दोस्तों, 0.045 इनटू वीएस मल्टीप्लाइड बाय कैलोरीफिक वैल्यू, सीधा सीधा पता है मुझे, दैट इज 45 × 10⁻³। आप मुझे बता दीजिएगा दोस्तों, क्या यहां से केवल और केवल आपका वेरिएबल इंडिकेटेड मीन इफेक्टिव प्रेशर है? बिल्कुल बढ़िया कपिल यादव जी का आंसर आ चुका है, 6.075 दोस्तों आपका आंसर आ जाएगा, लेकिन ये बार में आएगा। यूनिट ध्यान देना दोस्तों, यहाँ पे सारे यूनिट दे रखी है, आपका जो आंसर आने वाला है वो किलो पास्कल में आने वाला है, बार में आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा। यूनिट ध्यान देना, सारा फंडा मैंने समझा दिया, कितने फॉर्मूले रिविजन हुए वो भी बता देता हूँ। फ्यूल एयर रेशियो का फॉर्मूला रिविजन हो गया है, वॉल्यूमेट्रिक एफिशियंसी का फॉर्मूला रिविजन हो गया है, इंडिकेटेड थर्मल एफिशियंसी का फॉर्मूला रिविजन हो गया, आपने अप्लाई भी कर लिया और कैलकुलेशन भी कर लिया। देखिए मल्टीपल 3 से 4 फॉर्मूले आपने रिवीजन कर लिए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, अगला क्वेश्चन हमारे पास एसआई इंजन का आ चुका है, इसमें भी इंडिकेटेड मीन इफेक्टिव प्रेशर पूछा है, लेकिन क्वेश्चन में हल्का सा ट्विस्ट है, लास्ट क्वेश्चन और इसमें थोड़ा डेटा चेंज है, आप देखिएगा क्या चेंज है। लास्ट प्रॉब्लम आपको क्लियर हुआ तो आप लाइव चैट में बताइएगा, अच्छा प्रॉब्लम था, इसी टाइप के प्रॉब्लम आपको गेट में 2 मार्क्स में पूछे जाते हैं, 2 मार्क्स गेट के क्रॉस क्वेश्चन। आप दोस्तों आप ऐसे अटेंड कीजिए कि आप यदि इस क्लास को अच्छे से सुन रहे हो, अच्छे से आप ऑब्जर्व कर रहे हो, तो भी आपको बहुत सारे फॉर्मूले रिवाइज हो जाएंगे और बहुत सारे कॉन्सेप्ट आपको माइंड में रिकॉल हो जाएंगे सारे फॉर्मूले आपके, और आप अप्लाई भी कर लोगे। अमेजिंग सेशन होने वाला है आज का, लाइक और शेयर दोस्तों जरूर करना है वीडियोज को लाइक और शेयर जरूर करना है। कोई भी आपका क्वेरी सजेशन फीडबैक हो तो आपको लाइव चैट में लिख देना है दोस्तों, चलेगा। अगला प्रॉब्लम आपके सामने है, ट्राई कीजिएगा और बताइएगा दोस्तों, आपको मैं कंप्लीट एक्सप्लेन कर दूंगा प्रॉब्लम और सॉल्यूशन, आपको बस ध्यान से सुनना है, चलेगा दोस्तों। आपका एसआई इंजन का प्रॉब्लम है, स्पार्क इग्निशन इंजन ऑटो साइकिल है, चलिए कंप्रेशन रेशियो दे रखा है, बहुत बढ़िया। कंप्रेशन रेशियो ऑटो साइकिल का किस रेंज में लाई करता है दोस्तों, 6 to 12, ये क्वेश्चन पूछ लेता आपसे जनरली, कंप्रेशन रेशियो ऑफ ऑटो साइकिल जनरली 6 to 12 लाई करता है। वर्क आउटपुट आपको दे रखा है, दैट इज दिस जूल, पीसी आपका क्लियरेंस वॉल्यूम है, आपसे इंडिकेटेड मीन इफेक्टिव प्रेशर पूछ रहा है, चलेगा दोस्तों। तो योर इंडिकेटेड मीन इफेक्टिव प्रेशर आपसे पूछ रहा है दोस्तों, दैट विल बी व्हाट, आपको जब वर्क कैलकुलेट करना है दोस्तों, जब आपको वर्क कैलकुलेट करना है, जो ये डेटा दे रखा है, वर्क इज गिवन टू यू, दैट इज 23.625 × 10⁵ इंटू योवर वीसी। ये जो वर्क होगा दोस्तों, दैट इज नथिंग बट योवर इंडिकेटेड मीन इफेक्टिव प्रेशर मल्टीप्लाइड बाई स्वैप्ड वॉल्यूम। वर्क का फॉर्मूला ये भी तो पढ़ते हो आप, अब तो प्रॉब्लम बन जाना चाहिए दोस्तों आपका, क्योंकि कंप्रेशन रेशियो इसने साफ साफ दे दिया है। केवल और केवल कैलकुलेशन करना है आपको, फॉर्मूला रिवीजन होने वाला है, इससे आपका किसका, क्लियरेंस वॉल्यूम का, क्लियरेंस रेशियो का, कंप्रेशन रेशियो का, उनमें क्या रिलेशन होता है, वो सारा इस प्रॉब्लम से रिवीजन होने वाला है, देखिएगा कैसे। तो 23.625 × 10⁵ योर क्लियरेंस वॉल्यूम, दैट इज योर इंडिकेटेड मीन इफेक्टिव प्रेशर इंटू योर स्वैप्ड वॉल्यूम, चलेगा दोस्तों। यादव जी का आंसर आ चुका है, बहुत बढ़िया, 5.2 बिल्कुल सही है दोस्तों। चलिए आप मुझे बता दीजिए दोस्तों, ये जो स्वैप्ड वॉल्यूम है, इस स्वैप्ड वॉल्यूम आप ऑटो साइकिल बनाओ,
आप ऑटो साइकिल यहां पे बनाइएगा, क्या ये स्वेप्ट वॉल्यूम का जो आप बता रहे हो मुझे इसने लिखा है, दैट इज नथिंग बट वी वन माइनस वी टू, यहाँ पे वी वन होता है यहाँ पे वी टू होता है, तो ये जो स्वेप्ट वॉल्यूम है दोस्तों दिस इज वी वन माइनस वी टू, ये जो क्लियरेंस वॉल्यूम है इट इज नथिंग बट वी टू, इट इज नथिंग बट योअर वी टू। फंडा मैंने समझा दिया है, प्रॉब्लम बन जाएगा, चलेगा। लिख देता हूं यहाँ पे 23.625 इंटू 10^5 इंटू योर क्लियरेंस वॉल्यूम, ये तो वर्क दे रखा था, दैट इज योर इंडिकेटेड बीन इफेक्टिव प्रेशर इंटू स्वेप्ट वॉल्यूम को लिख रहा हूं वी वन माइनस वी टू, क्लियरेंस वॉल्यूम को लिख दे रहा हूं वी टू। कंप्रेशन रेशियो दे रखा था दोस्तों प्रॉब्लम में, कंप्रेशन रेशियो वॉज गिवन 5.5, 23.625 इंटू 10^5 विल बी इक्वल्स टू इंडिकेटेड मीन इफेक्टिव प्रेशर इंटू वी टू से डिवाइड कर देता हूं, वी वन बाई वी टू इज नथिंग बट योर दोस्तों कंप्रेशन रेशियो। आप यहां से पी का वैल्यू निकाल सकते हो, ये आपको कंप्रेशन रेशियो 5.5 दे रखा है दोस्तों, यू विल बी गेटिंग इंडिकेटेड मीन इफेक्टिव प्रेशर, बता दीजिएगा ऑप्शन, चलेगा, सभी का आंसर आ जाएगा दोस्तों। फंडा मैंने समझा दिया है, क्विक आपका रिविजन हो चुका है, अगला देख लेते हैं, अगले जो प्रॉब्लम आने वाले हैं अभी देखिएगा दोस्तों, मैंने आपको सारे फंडे क्लियर करा दिए, एफिशिएंसी वाले भी, एफिशिएंसी के फंडे हमने देखे, ऑटो डीजल सारे क्वेश्चन देखे, अभी मैं आपको दो क्वेश्चन कराने वाला हूं जो आपके रिमेनिंग टॉपिक्स के हैं, ये आपका ब्रेक डायनेमोमीटर और दूसरा क्वेश्चन आपको आने वाला है ये मोटरिंग टेस्ट, मोर्से की टेस्ट, मोर्से टेस्ट वाला और ये वाला रोप ब्रेक डायनेमोमीटर, ये कर लेते हो तो लगभग आपका ओवरव्यू हो जाएगा आईसी इंजन का, क्विक रिविजन, सो दैट विल बी योवर क्विक रिविजन ऑफ आईसी इंजन। उसके बाद मैं आपको पावर प्लांट के एक एक बेहतरीन क्वेश्चन कराने वाला हूं, ये रोप ब्रेक डायनोमीटर करेंगे, उसके बाद मोर्से की टेस्ट करेंगे, उसके बाद मैं एक दो क्वेश्चन और कराऊंगा, फिर हम पावर प्लांट पे आ जाएंगे एंड विद इन 45 मिनट्स हम पूरा निपटा देंगे दोस्तों, क्विकली मैं आपको रिविजन करा दूंगा सारा। चलेगा दोस्तों, प्रॉब्लम आपके सामने है, रॉप ब्रेक डायनोमीटर इज अटेस्ट टू ए क्रैंक शाफ्ट ऑफ आईसी इंजन, इट इज गोइंग टू मेजर अ ब्रेक पावर ऑफ 10 किलोवाट, ब्रेक पावर आपको दे रखा है दोस्तों, स्पीड ऑफ रोटेशन ऑफ शाफ्ट मतलब ओमेगा दे रखा है, आपसे दोस्तों टॉर्क पूछा है, सीधा सीधा ये तो फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है दोस्तों, आपका काम बन जाएगा इसमें, तो बिल्कुल फंडा क्लियर होना चाहिए आपको, सीधा सीधा आपको यदि आप यूनिट भी देख लो ना दोस्तों कि टॉर्क पूछा है, ओमेगा दे रखा है, पावर आपको गिवन है, ब्रेक पावर क्या हो जाएगा दोस्तों, दैट इज नथिंग बट टॉर्क इनटू ओमेगा, ब्रेक पावर इज नथिंग बट टॉर्क इनटू ओमेगा, ब्रेक पावर आपको दे रखा है 10 किलोवाट, वाट में कन्वर्ट कर लीजिएगा दोस्तों, टॉर्क इनटू ओमेगा आपको दे रखा है 400, यहां से आप टॉर्क निकाल लेंगे दोस्तों यू विल बी गेटिंग 25 न्यूटन मीटर, चलेगा। अगला प्रॉब्लम देख लेते हैं, अगला प्रॉब्लम आपका मोर्से की टेस्ट का होने वाला है दोस्तों, नेक्स्ट प्रॉब्लम इज ऑफ योर मोर्से की टेस्ट, ठीक है का, ये प्रॉब्लम आप करते हो आपका अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर होने वाला है, मोर्से की टेस्ट का क्विक रिवीजन हो जाएगा। फंडा देख लेते हैं क्या है, कॉन्सेप्ट आपको पता है, चलेगा दोस्तों, मोर्से की टेस्ट का प्रॉब्लम आपके सामने है, एक एक बेहतरीन क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं, देखिएगा मोर्से की टेस्ट ऑन ए 4 सिलेंडर इंजन, ठीक है, मल्टीपल सिलेंडर इंजन में देखिएगा दोस्तों, यहां पे हम क्या कॉन्सेप्ट देख रहे हैं, वेन ऑल द सिलेंडर्स आर फायर्ड तो ब्रेक पावर हमें मिल रहा है 3037 किलोवाट, वेन द सिलेंडर वन इज नॉट फायर्ड ये हमें ब्रेक पावर मिला, सिमिलरली इफ वी आर नॉट फायरिंग सिलेंडर टू वी गॉट ब्रेक पावर दिस मच, आपसे दोस्तों मैकेनिकल एफिशिएंसी पूछा है, इस टाइप का क्वेश्चन गेट में आता है, गेट में आता है इस टाइप का क्वेश्चन मोर्से की टेस्ट का, तो आप मुझे बता दीजिएगा दोस्तों टोटल जो ब्रेक पावर इसने दे रखा था दैट इज योवर 337 किलोवाट, चलेगा। अब जब सिलेंडर वन व्हेन द सिलेंडर वन इज नॉट फायर्ड देन द नेट पावर इज 2102, तो यहां से दोस्तों आप इंडिकेटेड पावर ऑफ फर्स्ट सिलेंडर निकाल सकते हो
by subtracting from total brake power. ये जो आपका 2102 है दोस्तों, आप इसको सब्ट्रैक्ट कर दीजिए टोटल ब्रेक पावर से. यहां से आपके पास आंसर आएगा, दिस इज इंडिकेटेड पावर वन. सिमिलरली यू कैन कैलकुलेट इंडिकेटेड पावर ऑफ सेकेंड सिलेंडर, दैट विल बी अगेन 3037 माइनस 2102. यहां से आपके पास इंडिकेटेड पावर सेकेंड का आ जाएगा. सिमिलरली दोस्तों आप इंडिकेटेड पावर थ्री निकाल लीजिए व्हेन द सिलेंडर थ्री इज नॉट फायर्ड. तो ये आपका हो जाएगा 3037 माइनस 2100. सिमिलरली आप इंडिकेटेड पावर निकाल लीजिए दोस्तों व्हेन द सिलेंडर फोर का, आपका काम बन जाएगा. सिमिलरली आप देखिएगा चारों का आप पहले इंडिकेटेड पावर. सर कैसे आता है इसकी फील नहीं है, देखिएगा सीधा सीधा कॉन्सेप्ट है कि यहाँ पे आप मल्टीपल सिलेंडर का कॉन्सेप्ट यूज करते हैं. मल्टीपल सिलेंडर का मतलब चारों सिलेंडर आपका, व्हेन द ऑल द सिलेंडर्स आर वर्किंग, तो आपको जो ब्रेक पावर मिल रहा है दोस्तों वो मिल रहा है 3037 किलोवाट. तो आपको बस समझना पड़ेगा दोस्तों कि जब यहां पे हम करते कैसे हैं दोस्तों, हम सिलेंडर वन को फायर नहीं कर रहे हैं, वी आर नॉट फायरिंग सिलेंडर वन. तो आपको दोस्तों उसका ब्रेक पावर सिलेंडर वन, यदि इफ द सिलेंडर वन इज नॉट वर्किंग, तो उसका इंडिकेटेड पावर आप कैसे निकालोगे, टोटल ब्रेक पावर में से. टोटल ब्रेक पावर में से अब जो आपको ब्रेक पावर मिला उसको सब्ट्रैक्ट कर दो. 81.073 आ रहा है, बहुत बढ़िया दोस्तों. कैलकुलेशन आप जरूर कीजिएगा. कौन फंडा मैंने आपको समझा दिया, इसमें फंडा मैंने आपको समझा दिया. हाँ 0.81 बिल्कुल सही है, 81 बिल्कुल सही है, 81% आ जाएगा आपका आंसर. आई होप सभी का आंसर आ चुका है दोस्तों, कैलकुलेशन ही करना है इसमें. ये जब आप इंडिकेटेड पावर वन निकालोगे दोस्तों, इसका आपका आंसर आने वाला है, दैट इज कमिंग आउट टू बी 935. ये वाला भी आपका 935 आने वाला है. ये सब्ट्रैक्ट करोगे आपका आ जाएगा 937 और इंडिकेटेड पावर फोर आ जाएगी 934. टोटल इंडिकेटेड पावर निकाल लीजिए दोस्तों, आईपी वन प्लस आईपी टू प्लस थ्री प्लस फोर, टोटल इंडिकेटेड पावर निकाल लीजिए. मैकेनिकल एफिशिएंसी का आपका फॉर्मूला पता है दोस्तों, दैट इज योर ब्रेक पावर अपॉन योर इंडिकेटेड पावर. आंसर आ जाएगा आपका 81%. चलिए दोस्तों क्विक रिवीजन, आपका कितना क्विक रिवीजन हो गया, मोर्से की टेस्ट का आपका क्विकली कंसेप्ट क्लियर हो चुका है. अगला अभी जो मैं कराने वाला हूं दोस्तों आपको, अगला जो कॉन्सेप्ट मैं यहाँ पे कराने वाला हूँ, दैट इज योर पावर प्लांट. पावर प्लांट के एक एक बेहतरीन क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पे लेके आया हूँ. ब्रेटॉन साइकिल के आपको क्वेश्चंस मिलेंगे, रैंकाइन साइकिल के क्वेश्चंस मिलेंगे, फीड वाटर हीटर के क्वेश्चन मिलने वाले हैं. क्विकली आपका रिवीजन हो जाने वाला है. देखिएगा दोस्तों पावर प्लांट में आपका पावर प्लांट, यदि आप टॉपिक यदि आपको टफ लग रहा है तो ज्यादा आपको यदि आपको स्किप करके नहीं जाना, कम से कम आपको रैंकाइन साइकिल पूरा पढ़ लेना है और आपको ब्रेटॉन साइकिल पूरा पढ़ लेना. 90% चांसेस है दोस्तों कि यदि पावर प्लांट से क्वेश्चन आ रहा है तो इन्हीं दो टॉपिक से आएगा, इन्हीं दो साइकिल से आएगा. और ये दो दो साइकिल पढ़ना दोस्तों कोई भी टफ बात नहीं है. बेसिक फंडे से आपको मैं यहाँ पे क्वेश्चंस कराऊंगा, आपको क्लियर हो जाएंगे. दोनों साइकिल से 90% चांसेस है कि इन्हीं दोनों साइकिल से क्वेश्चन आ जाएगा. देखिएगा दोस्तों इससे आपका बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट क्लियर होने वाला है. क्वेश्चन पढ़ते हैं एक बार. वी आर कंसिडरिंग अ गैस टर्बाइन, दैट इज सिंपल गैस टर्बाइन, ठीक है, अ सिंपल गैस टर्बाइन एंड अ गैस टर्बाइन साइकिल विद परफेक्ट रीजनरेशन. परफेक्ट मैंने आपको देखिए दोस्तों पावर प्लांट का जब मैं आपको रिविजन करा रहा था तब मैंने आपको परफेक्ट रीजनरेशन का पूरा डेरिवेशन करके दिखाया था, एफिशियंसी का पूरा फंडा समझा दिया था. वही आपका सिमिलर क्वेश्चन है. यदि वो क्लास अटेंड की होगी आपने तो आपका पूरा फंडा क्लियर हो जाएगा. ये क्वेश्चन आप बता दोगे दोस्तों. प्रेशर रेशियो 6 दे रखा है दोस्तों ब्रेटॉन साइकिल का. गामा का वैल्यू दे रखा है 1.4. रेशियो ऑफ मिनिमम और मैक्सिमम टेम्परेचर दे रखा है 0.3. चलिए ब्रेटॉन साइकिल बना देता हूं आपके लिए, यहाँ पे सिंपल ब्रेटॉन साइकिल बना रहा हूं. ये आपके पास दोस्तों दिस इज योर सिंपल ब्रेटॉन साइकिल 1, 2, 3, 4 दोस्तों. दोनों कॉन्स्टेंट प्रेशर होते हैं, यहाँ पे ये आइसेंट्रोपिक है. दिस इज योर टर्बाइन, दिस इज योर कंप्रेसर, यहाँ पे आपका कंबसन चैम्बर लगा होता है, ये आपका कंप्रेसर होता है दोस्तों यहाँ पे. चलिए कॉन्सेप्ट आपको क्लियर है, रिकॉल करा दिया एक बार मैंने. वैसे ही आप मुझे बता दीजिएगा दोस्तों
वेल इन द केस ऑफ परफेक्ट रीजनरेशन फॉर फॉर आइडियल रीजनरेशन जिसको आप बोलते हो, एफिशिएंसी का फॉर्मूला क्या होता है फॉर आइडियल, क्योंकि क्वेश्चन में आपको सीधा सीधा यही पूछा है दोस्तों, क्वेश्चन में पूछा ही है कि व्हाट इज द रेशियो ऑफ द थर्मल एफिशिएंसी ऑफ सिंपल साइकिल टू द रीजनरेटिव साइकिल, और रीजनरेशन क्या दे रखा, परफेक्ट दे रखा है, दोनों साइकिल, एक सिंपल साइकिल है और दूसरे साइकिल में रीजनरेशन हो रहा है, जिसमें रीजनरेशन हो रहा है उसमें परफेक्ट रीजनरेशन हो रहा है, चलेगा। तो जब परफेक्ट रीजनरेशन साइकिल का एफिशिएंसी मैंने आपको बताया हुआ है दोस्तों, ब्रेटोन साइकिल में 1 माइनस टी मिनिमम अपॉन टी मैक्सिमम रेस टू पावर आर पी रेस टू पावर गामा माइनस 1 अपॉन गामा, फंडा क्लियर आई होप। दिस इज योअर एफिशिएंसी ऑफ आइडियल रीजनरेशन ब्रेटोन साइकिल, जब भी ब्रेटोन साइकिल के अंदर परफेक्ट रीजनरेशन होगा दोस्तों, दिस इज द एफिशिएंसी ऑफ ब्रेटोन साइकिल। सिंपल साइकिल का एफिशिएंसी यदि आपसे पूछेगा दोस्तों, सिंपल ब्रेटोन साइकिल का, वो तो आपको पता ही है, दैट इज 1 माइनस 1 अपॉन आर पी रेस टू पावर गामा माइनस 1 अपॉन गामा, फंडा क्लियर है, 0.81 आ रहा है, बहुत बढ़िया, 0.81 बिल्कुल बढ़िया, 0.80 एब्सोल्युटली करेक्ट कपिल जी, आपका आंसर बिल्कुल सही है। रेशियो पूछा हुआ, देखिए दोस्तों, रेशियो ऑफ द थर्मल एफिशिएंसी ऑफ द सिंपल साइकिल टू द रीजनरेटिव साइकिल, और जिसमें रीजनरेशन हो रहा है दोस्तों उसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि रीजनरेशन इज योर परफेक्ट रीजनरेशन। चलिए कॉन्सेप्ट क्लियर है, क्विकली मैंने फॉर्मूला रिविजन करवा दिया, कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हो लाइव चैट में। अगला आपको देखिएगा दोस्तों, मल्टी स्टेज कंप्रेसर का क्वेश्चन है। नेक्स्ट जो प्रॉब्लम है दैट इज द प्रॉब्लम ऑफ योर मल्टी स्टेज कंप्रेसर, परफेक्ट रीजनरेशन वाला फंडा आपको बताना है या फिर हमें अगला ये क्वेश्चन करना चाहिए। चलिए तो लास्ट प्रॉब्लम से आपका अच्छा खासा रिवीजन हो गया, दोनों फॉर्मूले आपने क्विकली रिवाइज कर लिए हैं, आइडियल रीजनरेशन का केस और सिंपल आपका ब्रेटोन साइकिल का केस, क्विक रिवीजन आपका हो चुका है। रिवर्स ब्रेटोन होगा तो फिर एफिशिएंसी नहीं होना, फिर तो सीओपी होगा उसमें, रिवर्स ब्रेटोन होगा तो वो तो आरएसी में सीओपी होगा ना, उसका सीओपी का कैलकुलेशन हम करेंगे। If you are having a reverse Brayton cycle, then you will be calculating COP of that cycle, and that is your basic formula. वही होगा आपके पास, यदि रिवर्स, चले बता देता हूं यहाँ पे, रिवर्स ब्रेटोन का COP का फॉर्मूला, रिवर्स ब्रेटोन साइकिल आप इसके केस में निकालोगे COP, सिंपल सिंपल सा फॉर्मूला है दोस्तों, साइकिल आपका ऐसे ही बनने वाला है, दिस टेम्परेचर T1, यहाँ पे T2, सॉरी That will be equals, ये जो आपका रिवर्स ब्रेटोन है आप ऐसे जाओगे, एंटी क्लॉकवाइज आपको साइकिल बनने वाला है, 1, 2, 3 एंड योर 4, दिस इज योवर रिवर्स ब्रेटोन साइकिल। यहां पे जो आपका सीओपी होने वाला है दोस्तों, दैट विल बी योवर T1 अपॉन T2 माइनस T1, आप जब इसको लिखोगे दोस्तों तो दैट विल बी 1 अपॉन आरपी रेज टू पावर गामा माइनस 1 अपॉन गामा माइनस 1, दिस इज द फॉर्मूला ऑफ सीओपी ऑफ रिवर्स ब्रेटोन साइकिल। ये सारे फॉर्मूले देखिएगा दोस्तों, ये सारे फॉर्मूले आपके कुछ नहीं है, टेम्परेचर की टर्म्स में वही फॉर्मूले है जो आपका बेसिक रेफ्रिजरेटर का होता है, फॉर्मूला मैंने बता दिया आपको, आई होप कपिल यादव जी आपको क्लियर है, ये फॉर्मूला होता है अप्रोच, यदि देखिए आपको याद नहीं आता तो मैंने अप्रोच भी बता दिया कैसे अप्रोच करना है, फंडा आपको अभी क्लियर हो चुका है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, आपका मल्टी स्टेज कंप्रेसर क्वेश्चन है। नेक्स्ट प्रॉब्लम इज प्रॉब्लम ऑफ योर मल्टी स्टेज कंप्रेसर, वी आर हैविंग अ 3-stage एयर कंप्रेसर, मतलब 3 कंप्रेसर हम यूज कर रहे हैं, कंप्रेशन वी आर डूइंग इन मल्टीपल स्टेजेस, इनलेट प्रेशर और डिस्चार्ज प्रेशर आपको दे रखा है दोस्तों, टोटल प्रेशर रेशियो भी दे रखा है, एंड बोल रहे हैं दोस्तों प्रेशर रेशियो ऑफ ऑल द स्टेजेज आर इक्वल, सारा सब कुछ दे ही दिया है दोस्तों, सब सारा कुछ डेटा दे दिया है, आपको कुछ भी नहीं पता ना दोस्तों, आप कुछ भी नहीं पढ़ के गए और आप केवल और केवल अच्छे कूल माइंड से इसका स्टेटमेंट पढ़ लोगे तो भी प्रॉब्लम बन जाएगा। बोल रहे देखिएगा दोस्तों, मल्टीपल कंप्रेसर है, मल्टीपल कंप्रेसर यहाँ पे इसने कनेक्ट कर रखे हैं दोस्तों इस तरीके से, यहाँ पे
प्रेशर इनलेट के ऊपर मान लेता हूं P1 है दोस्तों, तो फर्स्ट कंप्रेशन के बाद P2, सेकंड स्टेज के बाद P3 और थर्ड स्टेज के बाद P4, ठीक है। अब बोल रहे हैं दोस्तों कि हर स्टेज में जो प्रेशर रेशियो है दोस्तों, प्रेशर रेशियो ऑफ द स्टेज इज आर इक्वल, मतलब क्या कह रहा है, P2 बाई P1 फर्स्ट स्टेज का प्रेशर रेशियो दैट इज इक्वल टू P3 बाई P2 सेकेंड स्टेज का प्रेशर रेशियो दैट इज इक्वल टू P4 बाई P3, हर स्टेज का प्रेशर रेशियो बराबर है। मान लेते हैं दोस्तों इसको RP मान लेते हैं, इसको RP मान लेते हैं। उसके बाद कह रहा है टोटल जो प्रेशर रेशियो है, टोटल प्रेशर रेशियो ऑफ द कंप्रेसर, मतलब P4 बाई P1 इज 10। भाई टोटल तो यहां पे ये P4 और ये P1, दिस इज टोटल प्रेशर रेशियो, P4 बाई P1 का वैल्यू इसने 10 दे दिया है। आप मुझे बता दीजिएगा दोस्तों आप क्या, और P1 का वैल्यू 100 किलो पास्कल दे रखा है नहीं दे रखा, अब तो आपका आंसर आ जाना चाहिए दोस्तों। सभी को मैंने इनफ हिंट आपको दे दिया, प्रॉब्लम में कुछ नहीं करना, सारा फंडा आपके सामने है। तीन कंप्रेसर लगा रखे हैं दोस्तों, C1 C2 C3, हर स्टेज में प्रेशर रेशियो बराबर है। यहां से फर्स्ट स्टेज में प्रेशर बढ़ा P1 से P2, फिर सेकंड स्टेज में बढ़ा P2 से P3, फिर थर्ड। आप बोलेगा दोस्तों मल्टी स्टेजिंग क्यों यूज कर रहे हैं, क्योंकि दोस्तों यदि हम सिंगल कंप्रेसर यूज करेंगे तो इतना हाई प्रेशर रेशियो यदि एक ही कंप्रेसर में आप डाल देंगे दोस्तों, तो कंप्रेसर का वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी बहुत ड्रॉप हो जाएगा। हम नहीं चाहते दोस्तों कि वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी कंप्रेसर का ड्रॉप हो, इसलिए हम मल्टी स्टेजिंग कर रहे हैं। कॉन्सेप्ट आपको क्लियर है, आंसर बता दीजिएगा दोस्तों, सभी का आ जाएगा फंडा, क्लियर है। चलिए जब आप यहां से P4 बाई P1 निकालेंगे दोस्तों, P4 बाई P1 आप इन सभी को मल्टीप्लाई कर दीजिएगा दोस्तों, ये तो तीनों इक्वेशन है, यदि आप मल्टीप्लाई करते हो P4 बाई P1 दैट इज नथिंग बट योर RP रेस टू पावर 3 एंड दैट इज नथिंग बट योर 10, तो आपको सिंगल स्टेज का प्रेशर रेशियो मिल जाएगा दोस्तों, सिंगल स्टेज का प्रेशर रेशियो 10^1/3 मिल जाएगा दोस्तों। यदि आपको P3 चाहिए, यदि आपको P3 चाहिए तो दैट इज नथिंग बट 100 × दोस्तों 10^2/3, दो बार मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, चलेगा आंसर आ जाएगा 464, सभी का आ चुका है, कैलकुलेशन कर सकते हो, समझा दिया मैंने 1/1। अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों यहां पे आपके सामने है, अगला आपको क्वेश्चन स्टैंडर्ड क्वेश्चन है दोस्तों, ट्राई कीजिएगा। लास्ट प्रॉब्लम से आपका क्या क्या कॉन्सेप्ट क्लियर होने वाले हैं मैं यहां पे बता दिया दोस्तों, कंप्लीट आपको कंप्रेसर में मल्टी स्टेजिंग का कॉन्सेप्ट मैंने रिवाइज करवा दिया विद द हेल्प ऑफ लास्ट प्रॉब्लम, ये वाला आप ट्राई कीजिएगा, इससे भी आपका कई फॉर्मूले आपके रिवीजन होने वाले हैं विद द हेल्प ऑफ दिस सिंगल प्रॉब्लम। कुछ ही क्वेश्चन दोस्तों हमारे बाकी हैं, ओनली 2 प्रॉब्लम्स आर रिमेनिंग, आफ्टर दीज 2 प्रॉब्लम्स यदि आप जो भी टॉपिक कहेंगे वो हम डिस्कस कर सकते हैं। एंड देखिए 1.5 आवर में यदि आप टोटल फॉर्मूले काउंट करोगे दोस्तों, तो मैंने कम से भी कम आपको 70-80 फॉर्मूले रिवीजन करा दिए हैं, आपको लग नहीं रहा होगा, सारे यदि क्वेश्चंस में आप काउंट करेंगे दोस्तों आपने मेरे साथ 70-80 फॉर्मूले लाइव प्रैक्टिस कर चुके हो। ये वाला क्वेश्चन कीजिएगा, इससे भी आपको फंडा क्लियर होगा। टर्बाइन का प्रॉब्लम है दोस्तों, टर्बाइन का प्रॉब्लम है, एडियाबेटिक टर्बाइन है, मास फ्लो रेट जो स्टीम एंटर कर रहा है एडियाबेटिक टर्बाइन में दैट इज एट द मास फ्लो रेट ऑफ 10 kg/s, एंड टर्बाइन में दोस्तों आपको पता है एडियाबेटिक एक्सपेंशन होने वाला है, चलेगा किस इंथेल्पी के साथ फ्लूड एंटर कर रहा है वो आपको दे रखा है। उसके बाद बोल रहे दोस्तों 1.5 kg वी आर एक्सट्रैक्टिंग फॉर हीटिंग पर्पज, टर्बाइन से दोस्तों हाई टेम्परेचर पे स्टीम हमने एक्सट्रैक्ट कर लिया है टू हीट फॉर हीटिंग पर्पज, चलिए कोई बात नहीं। तो अब जो एक्सपैंड होगा दोस्तों टर्बाइन के अंदर वो रिमेनिंग मास होगा ना 8.5 kg, मतलब जो हमें वर्क देने वाला है दोस्तों वो केवल और केवल ये मास फ्लोरेट वर्क देने वाला है, दैट इज एक्सपैंडिंग फ्रॉम इंथेल्पी दिस, दैट इज एक्सपैंडिंग टू टर्बाइन एग्जिट एंड द इंथेल्पी इज दिस, आपको फंडा क्लियर है दोस्तों। आपसे बोला है नेट पावर आउटपुट बता दीजिएगा, नेट पावर आउटपुट बता दीजिएगा, देखिएगा दोस्तों 10 kg/s आया था, वो
आपका कितने इंथैल्पी पे आया दोस्तों? 2920। और कहां तक आपने इसको एक्सपैंड करवाया दोस्तों? स्टेट टू का इंथैल्पी, सॉरी एंट्री के टाइम पे इंथैल्पी आपका है 3214 माइनस, जब यहां पे देखिएगा दोस्तों 10 केजी पर सेकंड, एग्जिट के ऊपर आपका इंथैल्पी दे रखा है 2920। ठीक है, अब इसके बाद आपने दोस्तों 1.5 केजी पर सेकंड स्टीम एक्सट्रैक्ट कर लिया, तो बाकी कितना बचा दोस्तों? 8.5 केजी पर सेकंड। दिस इज गोइंग टू एक्सपैंड फ्रॉम 2920 इंथैल्पी टू 2374। आपको बाकी सारे लॉसेस नेग्लेक्ट करने हैं दोस्तों, बाकी सारे लॉसेस 7140 नहीं आएगा कपिल यादव जी, 7140 नहीं आएगा, ट्राई कीजिएगा। देखिए कुछ नहीं, आपको प्रॉब्लम यदि आप अच्छे से एक बार पढ़ लेते हो दोस्तों, सारा फंडा क्लियर हो जाएगा। गेट का टू वन मार्कर क्वेश्चन आप समझ सकते हो इसको, गेट का वन मार्कर समझ सकते हो आप इसको। सिमिलर क्वेश्चन मैं अगला भी कराऊंगा दोस्तों, वहां पे मैं फीड वाटर हीटर दे दूंगा तो आपको फील हो जाएगा। अगला क्वेश्चन जो फीड वाटर हीटर का, उससे आपको कंप्लीट फील हो जाएगा। मान लेते हैं दोस्तों ये टर्बाइन है आपके पास, दिस इज योर टर्बाइन, यहां से कुछ आपको स्टीम एंटर कर रहा है, इंथेल्पी लेके आ रहा है 3214, यहां से मास फ्लो रेट आपको दे रखा है 10 केजी पर सेकंड। लेकिन हम क्या कर रहे हैं दोस्तों, पूरा स्टीम एक्सपैंड नहीं करवा रहे, हम यहीं से कुछ मास फ्लो रेट निकाल ले रहे हैं, यहीं से हमने 1.5 केजी पर सेकंड निकाल लिया। तो अब जो एक्सपैंड कर रहा है दोस्तों, वो तो रिमेनिंग फ्लूइड इज 8.5 केजी पर सेकंड ना, तो इसलिए 8.5 केजी पर सेकंड is expanding from enthalpy this to this and your 10 kg is expanding from enthalpy this to this. Funda clear hai? Yahan pe enthalpy 3214 tha, yahan pe 2920 tha, exit pe enthalpy aapko de rakha hai dosto 2374. Funda clear hai? Chalega. Answer jo aane wala hai dosto aapka, नहीं, आंसर जो आने वाला है किलोवाट में, वो आपका आंसर आएगा दोस्तों 7581 किलोवाट, राइट? आप कैलकुलेशन कर सकते हो, यू कैन डू ऑल दिस कैलकुलेशन, आपका फंडा क्लियर हो जाएगा। चलेगा, अगला क्वेश्चन कर लेते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। कोई भी क्वेरी आप लाइव चैट में पूछ सकते हो, इफ यू हैव एनी क्वेरी यू कैन आस्क मी इन द लाइव चैट, आई विल बी डेफिनेटली रिप्लाइंग एंड यू कैन सॉल्व दिस नेक्स्ट प्रॉब्लम वन बाई वन। वी हैव रिवाइज्ड मोस्ट ऑफ द प्रॉब्लम ऑफ कंप्लीट आरएसी, कंप्लीट आईसी इंजन एंड वी आर डिस्कसिंग पावर प्लांट क्वेश्चंस, ऑलमोस्ट 70-80 फॉर्मूलाज यू हैव रिवाइज्ड विद मी एंड डेली वी आर लाइव एट 5 PM यूट्यूब पे। आप डेली दोस्तों आ जाए कीजिए, 5 PM पे हम क्विक डिस्कशन करते हैं, बहुत बेनिफिट होने वाला है। स्पेशल क्लास में मैथ्स एप्टी करते हैं, स्पेशल क्लास में वी आर डूइंग मैथ्स एप्टीट्यूड डेली एट 1 PM। चलेगा दोस्तों, यहाँ पे जो आज का लास्ट प्रॉब्लम होने वाला है, ये दिस इज अवर लास्ट प्रॉब्लम ऑफ टुडेज सेशन, इसको आप सॉल्व करके बताइएगा। कंप्लीट कॉन्सेप्ट मैं यहाँ पे आपको समझा देने वाला हूँ। वी आर हैविंग अ प्रॉब्लम ऑफ थर्मल पावर प्लांट दैट इज ऑपरेटिंग ऑन अ रीजनरेटिव साइकिल विद अ सिंगल ओपन फीड वाटर हीटर। ये जो आपको फीड वाटर हीटर गिवन है दोस्तों, फीड वाटर हीटर में आपका यहाँ पे देखिएगा, टर्बाइन से हमने कुछ स्टीम एक्सट्रैक्ट कर लिया है दोस्तों, और कुछ फ्रैक्शन आपका कंडेंसर से होके वापस फीड वाटर हीटर में आ रहा है। चलेगा, बहुत बढ़िया। इसके बाद देखिएगा दोस्तों, यहाँ पे टर्बाइन में ये H1, H2, H3 ये सारा इंथैल्पी आपको दे रखा है डेटा, आपको केवल और केवल एनर्जी बैलेंस करना है दोस्तों। द ब्लीड टू द फीड वाटर हीटर इज 20% ऑफ द बॉयलर स्टीम। तो बॉयलर स्टीम से दोस्तों जितना भी मान लेते हैं बॉयलर स्टीम से 1 kg पर सेकेंड आ रहा है, बॉयलर से दोस्तों यदि 1 kg पर सेकंड आ रहा है, तो उसका 20% दोस्तों वी आर गिविंग टू योर ओपन फीड वाटर हीटर, मतलब 0.2 kg पर सेकंड हम यहां दे रहे हैं, तो 0.8 दोस्तों इधर चला जाएगा, 0.8 विल बी हियर, तो 0.8 इधर कंडेंस होके वापस इधर आएगा दोस्तों। यदि आप यहां पे देखिए एनर्जी बैलेंस करते हो, यहां पे इंथैल्पी H1 है, यहां पे इंथैल्पी H2 है, तो आप बोलोगे दोस्तों H1 plus H2 this will be equals to H3, एनर्जी बैलेंस यही होगा।
अब मास फ्लो रेट अलग अलग है दोस्तों, तो आपको मास फ्लो रेट से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, एम वन यहाँ पे, टू पे मास एम टू, यहाँ पे टोटल मास एम थ्री। आप बता दीजिए दोस्तों यहाँ पे कितना मास है, 0.2 kg, 0.2 kg पर सेकेंड हम मान रहे हैं, टोटल 1 kg पर सेकेंड मान रहे हैं दोस्तों। तो 0.2 into H1 का वैल्यू कितना दे रखा है 2800, प्लस M2 का वैल्यू कितना दे रखा है 0.8, into H2 का वैल्यू आपको दे रखा है 200, तो दैट विल बी 1 into H3 दोस्तों। आपका यदि आप सोल्व करेंगे H3 आपका आंसर आ जाएगा 720, यू विल बी गेटिंग 720 योर एग्जैक्ट आंसर दोस्तों। तो देखिएगा इसी तरीके से वी डिस्कस लाइव ऑल द कॉन्सेप्ट्स एंड फॉर्मूलाज डेली। यू कैन जॉइन अस लाइव एट 5 PM, यूज दिस कोड आशीष के व्हेन यू जॉइन एंड रजिस्टर ऑन अनअकैडमी। देयर आर लॉट ऑफ फ्री रिसोर्सेज एंड फॉलो मी ऑन अनअकैडमी ऐप। इफ यू यूज दिस कोड यू आर गोइंग टू गेट ऑल द फ्री कंटेंट अवेलेबल ऑन अनअकैडमी ऐप। जॉइन दिस लीड गेट टेलीग्राम चैनल, यू विल बी गेटिंग ऑल द वीडियोज नोटिफिकेशंस। Join this LeadGate YouTube channel. Join this LeadGate YouTube channel. LeadGate YouTube channel for all the videos notifications, dosto. Thank you so much for watching this video. Thanks a lot, and thank you for joining us. Thank you. Best of luck. Best wishes. Take care.